a number of professional courses in ITBP and other organizations. Some of these courses are intelligence, explosive, post blast investigation, etc. He has commanded border battalions twice at Indochina border, and a number of headquarters also. He has just served there in headquarters in eastern sector. He has, during his commandant, he has also efficiently led 3 ad hoc battalions training centers, which successfully trained more than 22,000 recruits. He has been decorated with a number of decorations. Some of them are President's Medal for Meritorious Service. He has also been awarded Asadharan Suchana Padak by Union Home Minister. So I'll not take much time, and now I'll request Sri Anand Kumar Singh sir to give a formal opening word for this student outreach program. Sir. Thank you, Dhamendra, for this nice introduction of yours. Good afternoon, Shri Dhirendra Saminani, Speaker of the Day. Esteemed teachers from the schools and dear students across India. It's my privilege to open this special students outreach program today, which is an online session. Friends, as you are aware that road safety refers to moving along the road in a safe and sound manner. In other words, it means to keep ourselves safe and safe from the harm's way. As the road has moving vehicles and the other traffic, it is difficult to be alert at all the times to prevent any injuries or damage. So in order to stay safe on the roads, we need to follow certain road safety rules. The rules apply to every person who is on the road, whether he's a kid, whether he's a student, whether he's a grown-up person. So no matter what they are, even if someone is walking or driving a car or a vehicle, they must follow the safety rules for the safe journey of theirs as well as the other people on the road. As regards the importance of road safety, the figures concerning the road accidents that happen annually are quite alarming. I'll just give you the brief statistics. As per the Ministry of Road Transport and Highways data, the Indian road accident scenario, now we have 415 deaths and many injuries every day, I think, which is more than the fatalities during the COVID-19 situation. And what is the scenario of the road accidents in India? The statistics say that over 1.5 lakh people died from road accidents in 2021. And similar has been the trend. According to National Crime Records Bureau, that is NCRB, driving under the influence of drug or alcohol contributed to 1.9% of the deaths from the accidents. Further, nearly 90% of the deaths on the road were due to overspeeding, overtaking, and the dangerous driving, which we all do. According to the World Bank's data from 2019, India ranked first among the top 20 countries for road accidents. Now, what are the various causes? Briefly, I'll like to dwell upon. Firstly, we have infrastructural deficits, that is the poor or pathetic condition of the roads or the road infrastructure. The second reason being the negligence and the risk of the drivers, which involves overspeeding, driving under the influence of liquor or drugs, or driving
while one is over fatigue, driving without a helmet, etc. The other reason being the distraction. Now, this is a major cause for the accidents these days, I feel so. Frequently, you will find the bikers or the four-wheeler drivers talking over the phone. So that is the most risky proposition. Overloading is another reason for the accidents. Weak safety, weak vehicle safety standards in India. Then lack of awareness. And for that very reason, we are today conducting this special outreach program for all our students, the younger generation of this country. So there are ways to improve road safety. We can improve the road safety. We can keep ourselves safe. We can keep the other road users safe. So one of the important thing is that we have to use the pavements for the pedestrian movement. We generally don't use them, and we use the roads, the sides of the roads, or sometimes in the middle of the road we keep moving, and it may be a cause of accident. Then we have to follow the traffic rules religiously. Whether the light has, if the light has turned red and there is no traffic around on the other roads, so one should not dare to move ahead, because there may be a speeding vehicle coming from the other direction which you may fail to notice. So safety is in our hands. Safety is in the hands of the driver, of the vehicle, or the two-wheeler. Also, being as a responsible citizen, if you find some driver driving the vehicle rashlessly or carelessly, then we have to correct them. We have to report the matter to the police or the traffic constable around. Today, CAPT is organizing this student outreach program for the students of class 7th to 12th standard. Basically, it is designed to inculcate road safety issues and duties of Good Samaritan among the school children. Shri Dhirendra Saminani, a road safety expert, is with us today. He's also a founder of Safe Drive India, and he'll be speaking to you on the road safety aspects. Shri Dhirendra has more than 30 years of experience in automobile sector, including training professional with 16 years of diverse experiences spanning more than 150 plus corporations, government sectors, industries, factories, schools, and NGOs. Now, I'll hand over to Shri Dharmendra, the moderator of today's session, for the next part of this outreach program. Thank you. Thank you. Thank you very much, sir. Now I'll hand over the session to Dhirendra sir with his small introduction. Sir ne already bata diya hai kuch sir ke baare mein. I would like to add that he is chief trainer and founder of Safe Drive India. He is road safety capacity building expert and Supreme Court's committee on road safety also. Previously, he has served in Indian Air Force, Ministry of Defense for around 14 years. He has also served in Reliance Infocom and Indian Railways as operations trainer and manager operations. He was regional head East and South of Indo-Austrian joint venture,
manager operations and gen technologies also, and he has also worked as team leader World Bank project for government of Rajasthan. If you talk about his qualification, he has honorary doctorate, that is PhD in human rights and peace from Brazil, road safety engineering from England, certified by UK government, and crash investigation and reconstruction from Malaysia. He has also done diploma in automobile and mechanical engineering, which is equivalent to graduate degree from Indian Air Force. He is an MA from Usmania University, Hyderabad. So it's a long detail, so I will not go in this. Main sir se request karunga, sir, jo participants hai, they are available in both Hindi and English. So now please take over the session, sir. Excellent. Thank you. Thank you very much, sir. And thank you for giving the opportunity. Let's begin with the video. Video is audible, sir. ऑडियो नहीं आ रहा है सर. सर आप एक जब शेयर करते समय ऊपर लेफ्ट में शेयर कीजिएगा, फिर से एक बार डिस्कनेक्ट करके शेयर ऑप्टिमाइज को सेलेक्ट करके ऑप्टिमाइज फॉर वीडियो एंड ऑडियो करके कर कीजिएगा. लेफ्ट कॉर्नर में देखिएगा सर, ऑप्टिमाइज ऑटोमेटिकली नहीं करें, ऑटोमेटिकली ना करके उसको ऑप्टिमाइज फॉर वीडियो एंड सर. Video is running now? Yes, it is running. Okay. So the data is every day 500 children they are dying on our Indian roads. Yani apna desh mein roz 17 log marte hain, and isko kam karna bahut zaruri hai. It's a very requirement that we need to have a education, because lack of education there many things are happening. So I'll move forward little bit faster, I'll go because of right. So anyway, my intro is over. So thanks for once again. So what we do, hum log training dete hain sabko, your schools, colleges, everywhere across the nation, India, Nepal, Bangladesh and Bahrain also, certification and safeguard program rehta hai. Usi tarah ek campaign program bhi rehta hai. Then we have simulators. Main aapko, mere piche ek simulator hai, main aapko dikhaunga how to riding posture, because now you are going for the licensing part. Then again we have like two wheeler simulator le jaate hain pura companies ke paas bhi. Then uske baad is a car simulator bhi hai, idhar ye सीट बेल्ट कैसा बैठना है, कैसा हाउ यूर राइडिंग पोस्चर, सिटिंग पोस्चर, सो एवरीथिंग फॉर द डिफेंसिव ड्राइविंग टेक्निक्स विल गो. सो हमारा क्लाइंट्स है मोर देन 100 इंडस्ट्रीज. सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट वी आर गोइंग टू लर्न टुडे, सो हमारा मेन मकसद क्या है, यानी व्हाट इज ऑल रोड सेफ्टी अबाउट, टॉक अबाउट रोड सेफ्टी. तो
अपना एजुकेशन स्टार्टिंग से होना चाहिए. नाउ इन सम स्टेट्स ऑलमोस्ट ऑल दे हैव स्टार्टेड विद द स्कूल एजुकेशन लाइक वॉकिंग सेफली, साइकिलिंग सेफली एंड हाउ यू कैन बी ऑन ए रोल ऑफ ए पैसेंजर. मैं गाड़ी नहीं चला रहा हूँ लेकिन कभी मैं टू व्हीलर में रहता हूँ, कभी कार में रहता हूँ. सो वॉट इज माई रोल, वॉट आई नीड टू डू, राइट? सो यू नीड, यू आर एम्बेसडर फॉर योर पेरेंट्स, एम्बेसडर फॉर, यू नीड टू बिकम एन एम्बेसडर फॉर द सोसाइटी बिकॉज आप अपना फ्यूचर सिटीजन ऑफ आवर कंट्री, हमारा हो गया रेंट. सो वी वॉन्ट यू टू बी सेफ एंड ऑल्सो कीप अदर्स सेफ, दैट इज वॉट वी नीड टू डू. सो वी नीड टू मेक ए स्मार्ट चॉइसेस बनाना चाहिए, यानी इंश्योर करना है हम भी सुरक्षित रहेंगे और दूसरों को भी सुरक्षित रखना अपने जिम्मेदारी, राइट? सो ये सही है. स्कूल्स के पास जो लास्ट मोमेंट में जो टाइम खत्म हो गया, जल्दी जल्दी करना है, राइट? सो ये बहुत डेंजर हो सकता है. ठीक है, आपने देखा, दूसरा बंदा भी नहीं देखा ड्राइविंग करने वाला, तो एक्सीडेंट तो 101% हो जाएगा. यानी उसके पास है, अपने पास नहीं है, देन देयर इज अ प्रॉब्लम, राइट? एंड दोनों के पास नहीं. सो वी नीड टू बी वेरी कॉशियस ऑन द रोड. एक रोड को कैसा यू, दैट मीन्स अल्टीमेटली आज हम सीखेंगे हाउ टू बिकम ए गुड रोड यूजर, एक अच्छा रोड यूजर कैसा बनना है. अभी ऐसा ले जाते हैं, पेरेंट्स को चाहिए वो IAS IPS बनना है या कोई इंजीनियर या डॉक्टर बनना है, लेकिन वी डंप द चिल्ड्रन एंड दे गो इन दिस वे, राइट? कितना तरह पुलिस भी देखना पड़ता है, एनफोर्समेंट कितना देखना है, राइट? डेली इट्स अवर रेस्पॉन्सिबिलिटी, राइट? यू एंश्योर दैट ओनली जब पुलिस है तो मैं टिक करूंगा, नो. वी नो टेल टू दी अवर पेरेंट्स एंड हम लोग नहीं जाएंगे, ओनली फोर पीपल. अगर स्मॉल चिल्ड्रन सम सिक्स और डिपेंड अपॉन द स्टेट वाइज, एंड वी शुड नॉट गो लाइक दिस. एक बार एक्सीडेंट हो गया तो सबका नुकसान हो जाता है. एंड आप देखा डेली कितना लोग मरते हैं अपना देश में, राइट? एंड अपना कंट्री में, वर्ल्ड में. सो एक अच्छा चॉइस लेना बहुत जरूरी है. छोटे छोटे बच्चों को एक सिंपल, यू मेक ए चेन सिस्टम सो दैट इन ए सीक्वेंस यू कैन गो, सो दैट नो वन इज मिसिंग. सो अल्टीमेटली जब भी रोड क्रॉस करते समय बाकी ट्रैफिक को दिखता है एंड वो रुक सकता है, राइट? देन अगेन बसेस में एक डिसिप्लिन होना चाहिए. मैं देखता था जब बचपन में, इवन बॉम्बे में देखता था, इवन सभी स्टैंडिंग में. अभी थोड़ा चेंज हो गया सभी सब जगह. मैं आई एम नॉट बिकॉज रोड कल्चर में हम सभी एक ही, गो टू नॉर्थ इंडिया, साउथ इंडिया, ईस्ट इंडिया, वेस्ट इंडिया, हर जगह रोड को इसी तरह इस्तेमाल करते हैं. तो हम लोग ये प्रैक्टिस स्टार्टिंग से करना, एक लाइन सिस्टम मेंटेन करना बहुत जरूरी है, राइट? दैट मीन्स ए डिसिप्लिन. वी नीड ए डिसिप्लिन फ्रॉम द बिगिन ऑफ द फोर्स. नो, बसेस में ऐसा स्टैंडिंग करना है. फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, जैसा सीट मिला आप सीट में बैठना चाहिए, राइट? जस्ट मैं टू डेज बैक कतर से आया. कतर में वे अबूधाबी में, ओके, उधर दुबई के पास अबूधाबी में वेट कर रहा था. उधर स्कूल का बस था एंड देर वॉज ए स्टॉप साइन. अगर आप क्रॉस कर दिया, 5,000 रियाल का फाइन रहता है, दिनार का, राइट? समवेयर मोर देन 10,000 और 20,000, वॉट एवर इट इज, राइट? सो अल्टीमेटली एक रेस्पेक्ट देना चाहिए. सो स्कूल का आप गाड़ी रुका एंड वी शुड नॉट बी. बसेस में थोड़ा यू नीड टू बी वेरी केयरफुल, फास्टली वॉकिंग करना, क्रॉसिंग करना, लाउड वॉइसेस, यानी ड्राइवर्स को भी डिस्टर्ब करते हैं. ड्राइवर्स को भी डिस्टर्ब हो गया तो उसका स्टीयरिंग का थोड़ा इफेक्ट हो जाता है. एक बार स्टीयरिंग का इफेक्ट हो गया तो एक्सीडेंट का चांसेस रहता है, राइट? कहीं देखा बच्चे ऐसा प्लास्टिक कोई नॉइस करते हैं, डिस्टर्ब करते हैं, वो सब नहीं करना चाहिए. एंड फुट बोर्डिंग नहीं करना चाहिए, ओके जी? देन अभी देखते हैं, एक एनिमेशन देख लीजिए थोड़ा ध्यान से. वीडियो इज ऑन. कभी भी बस के सामने से मत आइए क्योंकि एक ट्रैफिक को दिखता नहीं. एंड अनएक्सपेक्टेड अगर दैट्स द एक्सपेक्ट द अनएक्सपेक्टेड थिंग. पूरा बस कितना टाइम रुकेगा? जस्ट हार्डली 1 second, 2 second, या 5-1 minute के ऊपर ही नहीं रहता है, राइट? एक बार जाने के बाद जब विजिबिलिटी क्लियर है तभी रोड क्रॉस करना है. हम आज देखेंगे कैसा रोड क्रॉस करना है, कैसा वॉकिंग करना है. अभी एक वीडियो है, थोड़ा डेंजर में रोक देता हूँ. वो तो बच्चा खड़ा ही नहीं हो सकता. गाड़ी चल रही है, चलती गाड़ी से कौन सी बच्ची झूठ क्यों बोल रहा? मैं इधर पॉज करता हूँ, इसको आगे नहीं बढ़ा रहा हूँ. बच्ची जो स्कूल बस से उतरा उसी बस ने टक्कर मारा, बच्ची मर गई, राइट? एंड वी नीड टू अंडरस्टैंड हियर एक ब्लाइंड स्पॉट होता है. फॉर एग्जाम्पल मेरा वीडियो भी देख लीजिए इधर.
जैसा अभी मेरा वेब कैमरा में देख सकते हैं, ड्राइवर का स्टीयरिंग इस तरफ है, ये पोर्शन पूरा दिखता नहीं, दैट इज कॉल्ड ब्लाइंड स्पॉट। यानी हम देखना भी है, दिखना भी है, सी एंड टू बी सीन बाय अदर्स। सो इधर बहुत केयरफुल होना चाहिए, पेरेंट्स भी एंड बच्चे भी। ड्राइवर भी 10-20 ईयर्स से चला रहा है, जरूरी नहीं है कि एवरी टाइम इज अ परफेक्ट ड्राइवर। मैं भी 30 साल से, जरूरी नहीं, मेरा माइंड अगर ठीक नहीं है एक्सीडेंट होगा गारंटी। सो इसको बहुत केयरफुली रहना चाहिए, एक बच्चा रोड यूजर बनना चाहिए, आगे से कभी मत आइए, एंड इट्स अ वेरी वेरी डेंजरस, राइट। देन साइकिलिंग, हम साइकिल में भी जाते हैं, लेकिन कितना लोगों के पास साइकिल का हेलमेट है? साइकिल का हेलमेट बहुत जरूरी है, एंड पेरेंट्स ऑफ आई रिक्वेस्ट, वी नीड टू टीच देम अंटिल अनलेस इट्स लाइक अ स्मॉल सेफ्टी, इट्स अ एक्यूमुलेशन ऑफ सेफ्टी ब्रिक्स, यू कैन मेक ए सेफ्टी हाउस बना सकते हैं, राइट। साइकिल का और साइकिल चेन सब कुछ करेक्टली होना चाहिए। एंड एक रूल आया, आप साइकिल का रिफ्लेक्टिव स्टिकर्स भी डालना चाहिए, रेडियम स्टिकर्स। यानी रात के समय में जाते समय अपने पास कोई इंडिकेटर सेटेलाइट से नहीं है, सो एटलीस्ट एक रिफ्लेक्शन से, आजकल नाउ यूर स्पोर्ट्स शॉप्स में यू फाइंड है लाइट, एक टॉर्च लाइट डाल दीजिए, रख लीजिए, एंड यू शुड बी हैव। फर्स्ट ऑफ ऑल ट्राई टू अवॉइड दी ज्यादा नाइट में, ओके, समवेयर 7 or 8 o'clock ऐसा है तो रिफ्लेक्शन होना जरूरी है। सिग्नल जंक्शन में यू नीड टू सेट एन एग्जाम्पल, बड़े लोग कहीं रुकते नहीं, ठीक है आप रुक के देखिए, वी नीड टू बिकम एन एम्बेसडर, आई टोल्ड, हमको देख के लोग बदलना है, लोग को देख के हमने बदलना है, राइट। यू नीड टू इंस्पायर अदर पीपल, हाउ बेस्ट वे आई नीड टू बिकम, राइट। आपको देख के दो तीन लोग ऑटोमेटिकली रुकेगा, सिग्नल जंक्शन है आप रुकिए, ये हैंड सिग्नल्स का होता है, ये स्टॉप साइन है, ये राइट है, ये लेफ्ट साइनेजेस का है, राइट सर, साइकिल का। तो कभी कभी पूरा रोड ऑक्यूपाई करते हैं, हम अकेला थोड़ी है रोड में, रोड में टू व्हीलर है, साइकिल वाला, गाय, सबको रोड चाहिए। सो हमें पूरा ऑक्यूपाई नहीं करना, आप देख सकते हैं मेरा नेक्स्ट स्लाइड में, यानी एक साइड में चाहिए, ओके, ताकि दूसरा ट्रैफिक को डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। एंड जब भी साइकिल में अनएक्सपेक्टेडली आप मूवमेंट नहीं करना चाहिए, यानी दूसरा वो सोचेगा अरे सडनली आ गया, वो नौबत नहीं आना चाहिए, इट शुड नॉट कम टू दैट वन, राइट। फर्स्ट देखना है, देन हैंड सिग्नल देना है, देन वी नीड टू मूव, राइट, अगर सेफ है तो। तो एक 7 circles का मैं दिखाता हूँ, एजुकेशन का बहुत जरूरी है, क्योंकि रोड सेफ्टी का एजुकेशन रहेगा प्रिवेंशन करेंगे, राइट। प्रिवेंशन यानी हम लोग 2nd circle में चला गया, लेकिन कभी सुना नहीं, एक्सीडेंट हो गया 3rd circle, एक्सीडेंट होते ही नेक्स्ट स्टेप हो गया अपना गोल्डन आवर, दैट इज अ फर्स्ट एड, देन हॉस्पिटल जाना पड़ेगा, कहाँ जाएंगे वी डोंट नो, वेर इज द रिहैबिलिटेशन रिकवरी सेंटर। यानी लास्ट 5 circles जरूरी नहीं है, ओनली 1st 2 circles इज रिक्वायर्ड, राइट सर। हम देखेंगे यू आर सेफ, राइट, वंस यू एंटर इन टू द 3rd circle इट्स नॉट गारंटी द इंसिडेंट मैन हैपन एंड लाइफ लॉन्ग डिसेबिलिटी में हैपन, कोई गारंटी नहीं। सो लेट्स अंडरस्टैंड, बिकॉज अल्टीमेटली ये अपना हाथ में है, हम सेफ रहेंगे। अभी ऑन माई स्क्रीन यू कैन सी वन वीडियो इज ऑन, एक एम्प्लॉय बस के लिए वेट कर रहे हैं, अपना कंपनी का बस है, एक्सीडेंट हो गया, ये कोई गाड़ी नहीं चला रहा लेकिन ये भी रोड को यूज कर रहा है। सो कहाँ स्टैंडिंग होना है, कहाँ रखना है, कहाँ ड्रॉपिंग है, वेयर वी नीड टू, एवरीथिंग इट मैटर्स, वेयर पिकअप एंड ड्रॉपिंग, एवरीथिंग मैटर्स। सो स्टॉपिंग एट जंक्शन में देखता हूँ, इवन स्कूल बसेस भी है, जंक्शन में रुक जाता है और उधर आप उतर जाते हैं, बस निकल जाता है, दूसरा गाड़ी आके टक्कर मार जाता है, तो नेवर डू दैट वन, राइट। अगर ड्राइवर भी रोका, भाई साहब प्लीज थोड़ा आगे रुकिए, डोंट गेट डाउन इन दैट जंक्शन, राइट। सो एंश्योर, आई रिक्वेस्ट, वी नीड टू एजुकेट द पीपल लाइक व्हाट वी डू द ट्रेन द ट्रेनर प्रोग्राम फॉर द स्कूल टीचर्स ऑल्सो, सो दैट इवन ड्राइवर्स एवरीवन आर एजुकेटेड, दे नीड टू हैव एजुकेशन हाउ बेस्ट वे आई कैन यूज द रोड। आज भी देखता हूँ, 30 years एक्सपीरियंस है, दुबई में चला, लंदन में चला, इतना इतना चीज बोलते हैं, उनको गाड़ी पिकअप करना, ड्रॉपिंग करना नहीं आता है, एंड हम लोगों को कहाँ स्टैंडिंग करना है, एक ट्रांसफार्मर के पास स्टैंडिंग होता है, एंड बारिश का समय आ जाता है, एंड इधर पिकअप ड्रॉपिंग के लिए आ जाता है, एवरीथिंग इज, सो इट्स डेंजर, एवरी स्टेप इज डेंजर। अपना देश में ऐसा एक्सीडेंट डेली होता है सर, डेली 400 लोग मरते हैं, राइट, 500 families are on road every day, and every 1 or 17 days are there, every 4 minutes one person is dying, death rate is increasing, not decreasing, accident बढ़ रहा है लेकिन कम नहीं हो रहा है। सो इसको कम करने के लिए हम बदलना बहुत जरूरी है। आई कैनॉट चेंज द रोड, आई कैनॉट मेक ए फ्लाई ओवर इन ए डे, आई कैनॉट मेक ए एक्सप्रेस हाईवे, ये समय चाहिए, इसके लिए टाइम चाहिए। तो रोड नहीं बदलेगा तो हम बदल सकते हैं ना, एटलीस्ट वी नीड टू चेंज अवर सेल्फ,
because ultimately every second, every minute, something is happening, right? Then this is worldwide problem. Road kya cheez hai? देखेंगे एक बार रोड क्या चीज है एक बार मुस्कुराते हुए दिन बिताना यहाँ कल क्या हो किसने जाना जिंदगी. सो रोड एक चीज इधर से उधर जाने के लिए बनाया. It's a connectivity from one place to the other by different means of transportation, whether two-wheeler, four-wheeler. So how to use the road is a very important factor. We have national highway, state highway, major district road, alag alag roads hai. Abhi aap dekh sakte hain video mein, abhi ek mere samne ek video hai, cattle on middle of the road. Usi tarah ek insaan bhi hai road ke beech mein. Same way, same video, video right, pause hai abhi. मैं एक सर्वे कर रहा था. सर्वे करते समय अभी मेरा वीडियो देख सकते हैं. आई विल से पीपीटी एंड माय वीडियो, यू कैन ऑब्जर्व माय वीडियो हियर वेब कैमरा. एक टू व्हीलर में जाते समय टूर से उनका रिश्तेदार रोड में देखा, देखते ही गाड़ी रुका और नज़दीक आया. भाई साहब कैसा है, इतना फुर्सत से बात कर रहा है जैसा अपना घर वाला बनाया रोड. एंड दिस इज नेशनल हाईवे. And she's a highly qualified and educated teacher working in international school and a factory ka supervisor. I told, madam, you may be local. You may be local. This is maybe your road, but this is a, the truck driver is driving for last 20 days. He don't know that you are a local. Seedha ke takkar marega, tab kya karenge sir? So think of, road mein kaam nahi hai, side hat chahiye. What is the learning? What is the takeaway from here? You don't have any job on the road? Please come out of the road. So there are dragging cases are happening. लोग ऐसा खड़ा रहते हैं, दारू पी के आके टक्कर मार दिया, गाड़ी के साथ साथ वो इंसान भी चला गया 7-8 किलोमीटर तक. इट्स हैपनिंग. सो व्हाट इज द लर्निंग? हम लोग रोड में मिलते हैं, हाय हाउ आर यू, कैसे, आई एम एक्टिंग आल्सो सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड वेरी क्लियरली, हाय हाय करके उधर रोड में रहते हैं और उधर दारू पी के कोई आके टक्कर मार देगा. सो व्हाट इज द लर्निंग हियर? रोड में काम नहीं है, साइड हट जाइए. ओके, सो सेम वे नाउ लेट अस सी वन केस स्टडी. वीडियो इज ऑन, ऑब्जर्व. ये वीडियो में दिखाता हूँ मैगजीन जगह व्हाट दे से इज ए रेड शर्ट वालों का प्रॉब्लम है जो मेन रोड में आ गया. सी नाउ जब मैं क्लैप्स करता हूं दो हाथ से करता हूं, यानी आवाज आया, एक हाथ से आवाज नहीं आता है. गलती दोनों का रहता है, किसी का ज्यादा किसी का कम हो सकता है. दैट वी नीड टू एनालाइज हाउ बेस्ट वे वी कैन एनालाइज. नाउ ऑन माई नेक्स्ट स्लाइड सेम वीडियो हम देखते हैं किसका ज्यादा या कम या दोनों का इक्वल गलती. On my slide, right? ये road error दिखते हैं. Bushes है, bend है, दोनों तरफ दिखता नहीं. Then there is a wide gap, visibility not there. यानी wrong जैसा दिखता है. Some speed coming measures has to be there whenever you are approaching a junction or a bend. वो भी missing है, यानी rumble strips, right? And ये stop sign भी होना चाहिए. यानी एक इंसान को एजुकेट करने के लिए आप छोटा रोड से बड़ा रोड आ रहा है, माइनर टू मेजर रोड, यू नीड टू स्टॉप, लुक एंड गो, सो विच इज नॉट देयर. देन फाइनली इंसान का क्या गलती? वो छोटा रोड से बड़ा रोड सीधा आ गया, यानी ऑन द मेजर रोड. ही थॉट नो वन इज देयर एंड द मेजर रोड पर्सन ही वॉज इन ए स्पीड, जंक्शन में स्पीड में था. इधर आने के बाद दोनों कंफ्यूजन हो गया, क्या करना समझ में नहीं आया. अभी ये रेड शर्ट वाला पाँव नीचे रखा. So ultimately, the other person never expected this person will stop. वो सोचा नहीं था ये person रुकेगा. अभी इसको पहुंचाना है, last moment में देख लिया. देखने के बाद वो सीधा right turn चला गया. वो कहाँ जा रहा है उसको मालूम नहीं है. सीधा आके hit a fixed object. चलिए मैं टू व्हीलर में जा रहा हूँ, एक्सीडेंट हो गया, हिट हो गया, तो मेरे पास तो हेलमेट है, स्ट्रैप है, कुछ नहीं होगा. अभी ऑन माई स्लाइड आप देख सकते हैं ये हेलमेट भी बाहर आ गया. आपका कितना कॉस्टली हेलमेट भी रहने दीजिए, बाहर आ जाएगा. That means ultimately this person died. ये incident happened. यानी personal protective equipment हमको दिया, गलती से अगर कुछ हो गया हमको बचा के रखने के लिए helmet है सब. लेकिन formality दूसरों को दिखाने के लिए police आ गया उधर पहने के लिए. आप you may cheating police और safety, but we are cheating our own family members. So ultimately this person died. अभी देखते हैं second person, इसके पास भी helmet है, helmet है, helmet है, helmet निकल गया.
अपना देश में 70-80% हेलमेट पहनते हैं, स्ट्रैप नहीं पहनते। हेलमेट कैसा पहनना मैं आपको दिखाऊंगा, आप भी अपना पेरेंट्स को बताइए, आप भी अपना रिलेटिव्स को बताइए, नेबर्स को बताइए, हाउ टू वेयर एन हेलमेट इज सॉल्विंग। मेनी पीपल दे वॉन्ट वेयर स्ट्रैप। रूल भी है, पुलिस चालान भी दे सकता है, अगर अच्छा हेलमेट भी पहन लीजिए, स्ट्रैप नहीं पहना, इट्स इक्वल टू नॉट वेयरिंग एन हेलमेट, राइट सर। लर्निंग्स क्या है, अदर्स दे कैन रीड, सो आई एम एक्सप्लेनिंग हियर। सो नाउ हियर व्हाट, ओके सॉरी, सो फर्स्ट ऑफ ऑल नंबर वन, बड़ा रोड वाला बेंड वाला स्लो करना चाहिए, छोटा से बड़ा रोड आते समय रुक के देख के जाना चाहिए। आप साइकिल से, आपका स्कूल उधर है, मेन रोड में आना, आप रुकना है, यू नीड टू स्टॉप, लुक हियर एंड देयर, इवन वॉकिंग करते समय भी। देन अगेन स्टैंडर्ड हेलमेट एंड चिन स्ट्रैप पहनना है, शूज और सैंडल, नो चप्पल, स्लीपर्स, हाई हील्स। कई लोग, अभी एज आ गया आपका लाइसेंस लेने वाला है, कभी भी आप चप्पल स्लीपर्स बेयरफुट ड्राइविंग मत कीजिए, कहीं ड्राइविंग स्कूल सिखाएगा भी आप, यू डोंट ड्राइव, ऑलवेज शूज और सैंडल्स, बेल्ट वाला, राइट। देन नेक्स्ट इज, इतना टाइप ऑफ रोड से, हम लोग फॉरेन कंट्री में नहीं है, फॉरेन कंट्री में क्या है, 2-3 वेराइटीज है, वन बस है, वन ट्रक है, वन कार या समथिंग, ओनली 2-3 वेराइटीज। इन इंडिया वी हैव 35 वेराइटीज, कार, बस, ट्रक, गाय, कुत्ता, बकरी, पैदल यात्री, एंड एशिया कंट्री, अफ्रीका कंट्रीज, नाउ इट्स इंक्रीजिंग, इंसिडेंट्स आर इंक्रीजिंग। लेफ्ट साइड आप देख सकते हैं वल्नरेबल रोड, इधर पैदल यात्री, साइकिल, मोटरसाइकिल, अगर ये तीनों को बोलते हैं वल्नरेबल रोड, इधर अगर इन तीनों का एक्सीडेंट हुआ, मैक्सिमम इंपैक्ट विल बी, यू कैन सी हियर, हेड टू एब्डोमिन, ये पोर्शन डैमेज हो जाएगा, हेड टू एब्डोमिन, ये पोर्शन में, इन बिटवीन आई एम शोइंग माई डेमो, सो दैट हेड इंजरी, नेक इंजरी, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी, दैट मींस व्हील चेयर गारंटी। कार में, बस में एक्सीडेंट हो गया बिलो द एब्डोमिन, ये ऊपर पोर्शन बहुत केयरफुल रखना चाहिए, एंड किन का चांसेस है, पैदल यात्री, साइकिल एंड मोटरसाइकिल। नाउ पेडेस्ट्रियन सेफ्टी, बेसिकली हम सब पेडेस्ट्रियंस है। एक एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर रोड क्रॉस करते समय एक छोटा लड़का आके टक्कर मार दिया, ये गिर गया, इलीगल ड्राइविंग, बच्चा ड्राइविंग कर रहा था और ये बच्चा भाग गया, 4 घंटे तक कोई नहीं आया उसको उठाने के लिए, कुछ लोग ऐसा उठाया, 2 hands 2 legs, जब हम लोग रोड में किसी को उठाना है कैसा उठाते हैं, 2 hands 2 legs, जैसा वैसा उठाते समय क्या हुआ, ये बेंड हो गया, नेक हैंगिंग हो गया, दैट मींस लाइफ लॉन्ग डिजेबल हो गया। प्रॉब्लम क्या हुआ, ठीक से रोड क्रॉस नहीं किया, नंबर 2 छोटा लड़का ड्राइविंग नहीं करना चाहिए, ड्राइविंग किया, नंबर 3 लैक ऑफ नॉलेज ऑफ फर्स्ट एड, फर्स्ट एड के बारे में कोई आइडिया नहीं है, अल्टीमेटली ये व्हील चेयर में चला गया। 25 साल से अभी भी व्हील चेयर में है सर, अभी भी यूरिन बैग कैरी करता है, जिंदगी बर्बाद हो गया, राइट। सो इसलिए बच्चे भी ड्राइविंग नहीं करना चाहिए, उनका भी खतरा है, दूसरों का भी, एक जिंदगी बर्बाद कर दिया ना वो बच्चा ड्राइविंग कर रहा था, एक इंसान का जिंदगी बर्बाद कर दिया, राइट सर। देन अभी बेचारा वो व्हील चेयर में, उसको कौन देखेगा, अभी वीडियो देख सकते हैं ऑन माय स्क्रीन, टीम को देखेंगे, ये नाम क्या है, गौरव त्यागी, कहां से आप, ये रिएडेप्टेशन सेंटर है, मैं इसको आगे नहीं बढ़ा रहा हूँ। ये लड़का रेसिंग कर रहा था दोस्तों के साथ, आजकल आप देख सकते हैं लड़के लोग, बच्चे लोग क्या करते हैं, रेसिंग करते हैं नाइट टाइम में, मिडनाइट में, हाईवेज में, तो इनका एक्सीडेंट हो गया, व्हील चेयर में चला गया। आज उनका दोस्त लोग अभी गाड़ी नहीं चला रहा, बिकॉज उनको भी डर लग गया, राइट। सो लेकिन एक तो व्हील चेयर में आ गया ना सर, यंगस्टर्स, सो इन द वर्ल्ड बिलो 30 ईयर्स ऑफ यंगस्टर्स, दे आर गोइंग ऑन ऑफ द रोड, दे आर ऑन व्हील चेयर्स, अदरवाइज लाइफ लॉन्ग डिसेबिलिटी, अदरवाइज मे बी ऑन दिस वन, सो प्लीज टेक केयर। सो कौन 3 लोग डेंजर है, पैदल यात्री, साइकिल वाला एंड पेडेस्ट्रियंस आर मोर डेंजर। सो लेट अस लर्न, एक पैदल यात्री रोड को यूज करता है 2 टाइप, क्रॉसिंग एंड वॉकिंग। क्रॉसिंग मीन्स जहाँ ज़ेब्रा क्रॉसिंग ये सब है उधर यूज कीजिए, ठीक है, हमें छोटा गांव में उधर कोई पेंटिंग नहीं है, सो माइंड में पेंटिंग डालिए, ये कहाँ रहेगा ज़ेब्रा क्रॉसिंग, जंक्शन में, यू नीड टू क्रॉस एट ए जंक्शन ओनली। सो लेट्स लर्न वॉट इज क्रॉसिंग एंड वॉकिंग। तो देर आर डिफरेंट टाइप ऑफ क्रॉसिंग्स आर देर, वन इज पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग, वन इज फिलिकन क्रॉसिंग, वन इज अंडरपासेस, वन इज फुट ओवरब्रिजेस। ऑन माई स्क्रीन वीडियो देख सकते हैं, इसको बोलते हैं फिलिकन क्रॉसिंग, इंडिया में भी है, सिग्नल। सो हाउ इट वर्क्स,
When the signal is there, if you want to cross, you need to stop there. There is a red signal, push the button, then signal. Within 10 to 20 seconds, it will appear. Green man will come. When green is coming, that is a red signal for the other traffic. But still, you need to stop, look here and there, then you need to cross. So there are the facilities are there, use that one. Jahan jahan aapka facilities hai, udhar use kijiye. Right, sir? Then next is, abhi main idhar survey karte samay ek video. आप देख सकते हैं ऑन माय स्क्रीन, यू कैन सी द वीडियो, राइट। ऐसा एक डिवाइडर में, डिवाइडर में इतना बड़ा बड़ा फेड नहीं होना चाहिए, ये इंजीनियरिंग का फॉल्ट है। चलो एनीवे, गलती हो सकता है, सब इंजीनियरिंग का होता है, बट एज ए रोड यूजर, लेकिन अल्टीमेटली रिजल्ट अपना मिस्टेक है। ओके, इधर कोई फेंसिंग नहीं है, बड़ा बड़ा पेड़ है, वो आ गया। आप देख सकते हैं, मैं फिर से, इधर पूरा डार्क है। अगर मैं ड्राइविंग कर रहा हूं, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, आई एम ड्राइविंग, राइट। सो फॉर एग्जाम्पल, अभी इधर देखा शेड में है वो एक आदमी, शेड में आ गया, एंड वो भी फोन में है, यानी माइंडलेस पर्सन। एक माइंडलेस पर्सन, अनएजुकेटेड पर्सन ये रोड में ऐसा आ गया। सो अल्टीमेटली अगर ये ड्राइवर भी नॉलेज नहीं है, सो एक्सीडेंट तो गारंटी होगा। सो हम लोग एज ए रोड यूजर, अभी हम लोग गाड़ी नहीं चला रहे, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग डिवाइडर से ऐसा आना, यू नीड टू बी इंश्योर यू आर विजिबल। हम देखने से नहीं चलता है, हम भी दिखना है, सी एंड टू बी सीन बाय अदर्स। ऑन माय नेक्स्ट स्क्रीन आप देख सकते हैं, इधर कुछ दिखाई नहीं दे रहे, कुछ किसी को, ये लेडी लड़की थोड़ा गोरी है, थोड़ा हाथ दिखाई दे रहा है, राइट। यानी ये क्या सोच रहे, इधर से कार है, इधर से कार है, दोनों कार ड्राइवर मुझे देख रहा है, लेकिन अल्टीमेटली मुझे उधर एक लाइट दिखता है, वो ड्राइवर को भी एक लाइट दिखता है। सो जब भी हम लोग, हम ब्राइट कलर लाइट कलर ड्रेसेस पहनना है, एंड कभी भी स्टिकर्स, रेडियम स्टिकर्स, अभी फॉर एग्जांपल जैसा अभी मेरा हाथ में आप देख सकते हैं, ऐसा जब भी रोड क्रॉसिंग करना है, कैसा करना है आप देख सकते हैं, हाथ ऐसा दीजिए अपना बॉडी से 45 डिग्री एंगल, लुक टू राइट, लुक टू लेफ्ट, लुक टू राइट, राइट। एंड इधर आने के बाद लेफ्ट राइट लेफ्ट, फर्स्ट राइट लेफ्ट एंड लेफ्ट राइट लेफ्ट क्रॉसिंग, सी एंड टू बी सीन। ओके सर, देन नेक्स्ट, अगर रात के समय में मोबाइल दिखा सकते हैं, यानी हम देखना भी है और दिखना है। अगर वो भी नहीं है तो टॉर्च लाइट दिखाइए, टॉर्च लाइट भी ऐसा ऐसा दिखाना, ऐसा नहीं दिखाना, वो समझेगा भूत आ रहा है, उसको डराना नहीं, हम है करके उसको बताने के लिए। ओके, सो इंश्योर यू आर विजिबल, सी एंड टू बी सीन इज द कॉन्सेप्ट, हाउ बेस्ट वे यू कैन विजिबल स्पेशली ड्यूरिंग नाइट आवर्स। वॉकिंग वीडियो इज ऑन, आप देख सकते हैं, सुबह तीन लेडीज वॉकिंग कर रहे हैं उधर, हैदराबाद में एक इंसिडेंट हुआ था, राइट, वीडियो इज ऑन। सो कभी भी वॉकिंग, फुटपाथ है तो फुटपाथ का यूज कीजिए, फुटपाथ नहीं है तो लेफ्ट साइड वॉकिंग नहीं करना चाहिए। लेफ्ट साइड वॉकिंग करने से दिखता नहीं, राइट। Always drive on walking on right side, opposite direction, अगर फुटपाथ है तो। On my next screen video देख सकते हैं। पैदल यात्री हमेशा सड़क के दाहिने तरफ ही चले, दाहिने तरफ चलने से सामने से आते वाहन आपको दिखते रहते हैं। हमेशा दाहिने तरफ चलना चाहिए, दाहिने तरफ चलने से बाई चांस अचानक आ गया पर आप अपना बचाव, सिंपल, आप अपना बचाव कर सकते हैं। देखना देखना, दैट्स ओनली कॉन्सेप्ट। सो यू नीड टू, वन फर्स्ट व्हाट वी, रोड में काम नहीं है, साइड हट जाइए, छोटा रोड से बड़ा रोड, स्टॉप लुक एंड गो, राइट। एंड वेन एवर देर इज ए क्रॉसिंग, रेज योर हैंड सिग्नल, सी एंड टू बी सीन। एंड इधर भी है, फुटपाथ नहीं है तो राइट साइड वॉक कीजिए, सिंपल, राइट। प्लीज नोट डाउन द स्टेप्स। देन नेक्स्ट इज, डॉग्स आर वेरी केयरफुल, एंड डॉग को बचाना मीन्स नॉट टू मेक एन आई कॉन्टेक्ट। आंख से आंख मिल गया तो प्यार हो जाएगा आपका, पीछे पीछे भागेगा, राइट। Yeah, there is a psychology actually, there is a morning and night time is the biggest problem. So, because unka territory hai, pura road occupy karega. Okay, anyway, right? Dogs ko dekhte hi kuch log ko dar lagta hai, that is called cynophobia. The indication of cynophobia, aap sweating ho jayega, heartbeat dab dab karte hai, unko malum nahi, that you have cynophobia. And here we should not honk and we should not go in a this thing, right? Usko disturb nahi karna chahiye. Otherwise, agar ye problem hai, mostly garbage area you will find. अगर ये एरिया प्रॉब्लम है, गो टू दी नेक्स्ट एरिया। नेक्स्ट सेम वे एट द कैटल, बिकॉज वी हैव, वी आर गोइंग इन रूरल्स आल्सो, राइट। इवन सिटीज में भी आपको मिलेगा कैटल है। क्यों कैटल इसको मारा,
क्योंकि जब कैटल वो स्पीड में था, हॉर्न बजाया और उसको गुस्सा आ गया, पीछे वालों को रिजल्ट मिल गया. सो व्हाट वी नीड टू डू, जब कैटल ऐसा है उस सामने से नहीं जाना. नेक्स्ट ऑप्शन, अगर टू व्हीलर नेक्स्ट फ्यूचर में आप चला गया तो हेडलाइट ऑन कर दीजिए उसको, देन इव मूव हियर एंड देन, यानी अपने पास नहीं आएगा. ओके देन समटाइम्स कैटल क्रॉस करता है. जब भी ऐसा देखिए वीडियो में आप देखा, कैटल जब सामने से जा रहा है, सामने से मत जाइए जब क्रॉसिंग करता है, ऑलवेज पीछे से जाना है. कोई आके हॉर्न बजाया, वो हम लोग इधर वॉकिंग कर रहे हैं, इधर आके कैटल मार देगा. राइट, सो वेरी केयरफुल, अंडरस्टैंड द टाइप ऑफ रोड्यूसर्स, कैसा है, कैसा कौन सा टाइप ऑफ रोड्यूसर्स है. देन उसी तरह नेक्स्ट बसेस आप देख सकते हैं, एक बस रुका. 18.2 बसेस स्टॉपिंग हॉल्टिंग इट इज दिस इज वेरी वेरी कॉमन, जस्ट बिगिन ऑफ द ट्रेनिंग ऑल्सो आई टोल्ड वी शुड नॉट कम इन फ्रंट ऑफ द बस, प्लीज एंड प्लीज, मेरा रिक्वेस्ट है, अननेसेसरी. मैं एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन करता हूँ, इतना लोग बच्चे मर गया एंड इतना लोग व्हील चेयर में चला गया. सो कितना टाइम रुकेगा बस, हार्डली 1-2 सेकेंड्स और 3 सेकेंड्स. ओके 1 मिनट 2 मिनट्स कांट यू वेस्ट अ टाइम. आप 1 आवर बस में रह सकते हैं क्या, 2-3 मिनट्स एक रोड में नहीं रह सकते? एक बार बस चला गया देन यू क्रॉस. Why to unnecessarily crossing? Because all are not trained drivers. We have 82% unprofessional people in India. अपना देश में आप 20 साल 30 साल वो छोड़िए, फॉरेन में भी रिटर्न है, उसको ड्राइविंग नहीं आता, गाड़ी चलाना लगे, गाड़ी रोड में चलाना लगे. नंबर ऑफ पीपल दे आर फेलिंग एक्चुअली. ओके लाइसेंसिंग पार्ट डिफरेंट है, वो उसको साइड में रखी है. ओके सो नॉट ऑल आर ए परफेक्ट ड्राइवर. सो एंश्योर सभी आपको बचा के रखेगा, कोई गारंटी नहीं है. So you ensure you be safe yourself, right? Next is ambulance. Ambulance also we need to give way. Fire engine ambulance को compare करने दे. Fire engine is the most important part because when incident is happening and this has already happened, but still we need to give way. There are different type of sirens are there. Observe the siren. अगर video on है. Four type of sirens are there. ये हाईवे का सायरन है, हाईवे में जब एम्बुलेंस जाता है. दिस इज ये सिटी का, दिस इज इमरजेंसी रिक्वायरमेंट. सर ऑडियो नहीं आ रहा है. ऑडियो नहीं है, नहीं ऑडियो मतलब एम्बुलेंस का सायरन नहीं आ रहा है आवाज. ओके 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 सर शेयर करते हैं तो शेयर करते समय ऑप्टिमल अंडरस्टैंड, बिकॉज़ दे मैकबुक का सम गॉट इट सम प्रॉब्लम शेयर में, और जो ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज आ रहा है तो आप शेयर नहीं, करते हैं ना. ओ किया था, मैं किया था. अभी अभी ऑडियो आ रहा है सर, एक मिनट सर, अभी आ रहा है, एक मिनट सर. नहीं आ रहा सर, अभी भी नहीं आ रहा सर, नहीं आ. ओके लिमिट लिमिट. ओके राइट, चलिए सर, बिकॉज लैक ऑफ. सो एक सायरन रहता है, टू थ्री टाइप ऑफ सायरन्स आर देयर. कुछ लोग की वो आवाज आता है, दैट इज ऑर्गन्स ले जा रहा है, राइट. सो हाईवेज का एक अलग सायरन रहता है, वो ऑर्गन जो है उसका ग्रीन कॉरिडर्स बोलते हैं, ग्रीन चैनल क्रिएट करते हैं विद द हेल्प ऑफ पुलिस डिपार्टमेंट. सो अल्टीमेटली एक ऑर्गन लेके जा रहा है, यानी किसी को बचाना है, वो जरूर हम रास्ता देना चाहिए. यू नीड टू ओबे दैट वन मोर देन वीआईपी, वेरी इंपॉर्टेंट दैट वन, राइट. सो एनी वे ट्रैफिक कंट्रोलिंग सिस्टम, अभी ट्रैफिक को कंट्रोल करना है. लाइक वी हैव पुलिस, सिग्नल्स, रोड साइन, ट्रैफिक को कंट्रोल करना है. पुलिस सबसे एक हायर अथॉरिटी, मीन्स हम लोग पुलिस का बात मानना पड़ेगा. इस रेड सिग्नल में जाओ मीन्स जाना पड़ेगा, ग्रीन में रुकना है तो रुकना पड़ेगा, बिकॉज ही इज हायर अथॉरिटी. यानी उधर कोई एम्बुलेंस हो उसको ही वॉन्ट टू क्लियर द ट्रैफिक. सो पुलिस के बाद नेक्स्ट आएगा सिग्नल. सिग्नल्स में 3 कलर्स है, प्लीज रिमेंबर दिस वन, रेड, एम्बर एंड ग्रीन. एम्बर बोलते हैं, येलो नहीं है, एम्बर, रेड एम्बर, सिक्वेंस अलग हो सकता है. सो ग्रीन का मीनिंग है गो स्लोली, ग्रीन मीन्स इमिडिएटली पब्लिक जाता है. नहीं, ग्रीन मींस गो स्लोली. आप स्पीड में गया, ग्रीन आते ही रुका, पीछे वाला आके मारेगा. आई विल शो इन द नेक्स्ट स्लाइड, राइट.
सो उसके साथ साथ अनदर सिग्नल है फ्लैशिंग रेड फ्लैशिंग येलो. फ्लैशिंग रेड मतलब रुकिए देखिए जाइए स्टॉप लुक एंड गो. फ्लैशिंग एम्बर मतलब अब रुकने का जरूरी नहीं है स्लो करके जाइए. कहाँ रहेगा गैप इन मीडियन में बड़ा रोड है छोटा छोटा गली है स्लो करना चाहिए. इन केस देयर इज अ फ्लैशिंग येलो नहीं है आपका माइंड में डाल दीजिए. यू नीड टू ड्रॉ एन इमेजिन लाइन. सो व्हाट वी अंडरस्टूड फ्लैशिंग रेड मीन्स स्टॉप लुक एंड गो मीन छोटा रोड से बड़ा रोड एंड रेलवे गेट के पास रहेगा. ये फ्लैशिंग येलो मीन्स स्लो डाउन एंड गो दैट्स इट. सो सिग्नल जंक्शन में क्या होता है देखते हैं. एक सिग्नल ग्रीन है ओके आई एम एक्सप्लेनिंग. एक सिग्नल ग्रीन है एक ट्रैफिक का टू व्हीलर का वीडियो इज ऑन. अभी टू व्हीलर का एम्बर है अभी टू व्हीलर का रेड है यानी टू व्हीलर ग्रीन सिग्नल में था कार रेड सिग्नल जंप कर दिया. इधर प्रॉब्लम क्या होता है फॉर एग्जांपल नाउ यू आर गोइंग फॉर दैट बिकॉज आई नो यू आर चिल्ड्रन गोइंग टू गेट द लाइसेंस. सो यू आर इन ए टू व्हीलर दूर से ग्रीन सिग्नल देखा हम स्पीड बढ़ाएंगे. सो हम स्पीड बढ़ाएगा तो पीछे वाला बढ़ाएगा उधर ही सिग्नल चेंज हो गया आप रुका पीछे वाला क्या मारेगा राइट. मैं फर्स्ट लाइन में हूँ वो 8 7 6 5 वो दूर से आ रहा है नेक्स्ट सिग्नल मेरा है वो जंप कर दिया. दोनों का मिलन हुआ एक दूजे के लिए कहाँ मिलते हैं जंक्शन में. 80% एक्सीडेंट हैपन एट जंक्शन. एक ट्रैफिक पहला वाला दूसरा ट्रैफिक आखिरी वाला का मिलन रहता है सिग्नल जंक्शन में होते हैं. और कहीं भी जाइए आप वर्ल्ड में कोई भी सिग्नल जंक्शन लंदन जापान पेरिस ऑस्ट्रेलिया श्रीलंका कनाडा दुबई दिल्ली मुंबई कलकत्ता कोई भी सिग्नल एक पहला वाला आखिरी वाला का मिलन रहता है. सो प्लीज बी केयरफुल सिग्नल में. ग्रीन का मीनिंग स्लो डाउन आप स्लो किया पीछे वाला स्लो राइट. इसी तरह रोड साइंस है यू नीड टू अंडरस्टैंड थ्री शेप्स है. पूरा सर्कल मैंडेटरी कंपलसरी करना पड़ेगा नहीं तो चालान मिलेगा. जो भी सर्कल है वो हम लोगों के लिए आपका गाड़ी इधर नहीं करना वो नहीं करना ये नहीं करना और नहीं बजाना आप नहीं सुनेगा चालान मिलेगा. नेक्स्ट त्रिकोण चेतावनी वार्निंग अबाउट द रोड कंडीशन लेफ्ट बैंड राइट बैंड ब्रिजेस ज़ेब्रा क्रॉसिंग. देन वी हैव रेक्टेंगल देर आर थ्री शेप्स आर देयर राइट. नाउ यू कैन सी हियर आई कैन शो इन माई दिस वन राइट. तीन शेप है नेक्स्ट स्लाइड में आप देख सकते हैं तीन शेप है और उसमें टू कलर्स है. देखिए रेड भी ब्लू है. जो भी रेड है नहीं करना इफ यू आर डूइंग चलान. ब्लू मतलब यू नीड टू ओबे नॉट ओबेइंग इज ए चलान राइट. नेक्स्ट देयर आर टू डिफरेंट शेप्स है. हमको ये कहाँ मिला तीन शेप बोला था टू इधर है. आप देख लीजिए मेरा वेब कैमरा में टू शेप है इधर. दिस इज कॉल्ड यूनिवर्सल रोड साइन. बाकी एक शेप है ये अलग क्यों दिया ये पूरा बदलेगा इंडिया में नेपाल में मलेशिया में जापान में थाईलैंड में लेकिन ये बदलेगा नहीं. दिस इज कॉल्ड यूनिवर्सल रोड साइन. एक है स्टॉप साइन सेम फ्लैशिंग रेड रुके देखे जाइए. एक गिव वे साइन रास्ता दीजिए. अभी यू कैन सी माय वेब कैमरा. अब मेरा वेब कैमरा देख लीजिए राइट दिखता है ना वेरी गुड. अभी इधर से गाड़ी आया व्हाट इज द मीनिंग ऑफ गिव वे साइन. ओके आई एम शोइंग विद वन गिव वे साइन. ये ट्रैफिक इसको रास्ता देना चाहिए बिकॉज एक हाईवे में है एंड नहीं मेन रोड में है एंड स्टीयरिंग राइट साइड है. किसको ज्यादा दिखता है ज्यादा दिखता है इसको इसको दिखता नहीं बिकॉज स्टीयरिंग राइट साइड है. सो इंडिया में गिव वे टू राइट साइड कुछ कंट्रीज में गिव वे टू लेफ्ट साइड. पूरा दुनिया में सेम मीनिंग है ओके. कोई भी गाड़ी रहने दीजिए कोई भी गाड़ी रहने दीजिए राइट साइड वालों को रास्ता देना चाहिए हूएवर ऑन द राइट साइड. आप साइकिल में आ गया या टू व्हीलर में आ गया उधर से कार आ गया मैं उसको रास्ता देना है. ऐसा जरूरी नहीं कि वो कार वाला है टू व्हीलर वो नहीं बोल रहा हूँ. स्टीयरिंग उस तरफ है उसको दिखता नहीं सी एंड टू बी सीन ओके. देन नेक्स्ट इज सर्कल में है रेड कलर यानी ब्लैक पोर्शन जो है सर्कल में और हम लोग है हमको बोला आगे नहीं जाना नो एंट्री. अगर गया तो चालान मिलेगा राइट. सेम वे नाउ यू कैन सी दी नेक्स्ट स्लाइड. सो उसी तरह ये हॉर्न नहीं बजाना रिलीजियस प्लेसेस कोर्ट एरिया हॉस्पिटल हॉर्न वेरी बैड हैबिट. अगर आपका पेरेंट्स कोई भी हॉर्न बजाए ना इट्स अ प्लीज इट्स अ लो कैटेगरी ड्राइवर्स है हॉर्न नहीं बजाना चाहिए. कॉलोनी में अंदर आके की डिस्टर्बेंस नहीं करना. 60% रोड रेज हॉर्न से होता है राइट. उसी तरह टू कलर्स आपको मिलेगा. दिस इज नो पार्किंग. एक लाइन रहे तो पार्किंग नहीं करना रेलवे स्टेशन बस स्टॉप एयरपोर्ट में रहेगा ये बोलते हैं वो भी नहीं करना चाहिए. नो स्टॉपिंग नो हॉल्टिंग थोड़ा भी रुकेगा चालान मिलेगा ओके. ब्लू कलर कंपलसरी लेफ्ट यानी कंपलसरी करना है. इन नॉट ओबेइंग इज अ चालान. सपोज आई वांट टू गो टू द राइट साइड यू नीड टू मूव फ्रॉम द राइट साइड बिकॉज द बोर्ड इज टेलिंग प्लीज कीप लेफ्ट टू मी मुझसे बाएं रखिए. बोर्ड बोलता है एरो ऐसा है राइट मुझसे बाएं रखिए राइट. कभी कभी दो एरोस रहता आप इधर से भी जा सकते हैं इधर से भी जा सकते हैं लेकिन इधर ओनली लेफ्ट से जाने के लिए बोला.
अभी वार्निंग साइन दे दिया, सर्कल चेतावनी, सर्कल मैंडेटरी साइन है, ये वार्निंग चेतावनी, यानी ब्लैक पोर्शन सर्कल में हम लोग है, ट्रायंगल में रोड है, राइट बेंड है, अब स्पीड में जाओ स्लो में जाओ कोई चला नहीं है, वार्निंग दे दिया, भाई साहब धीरे गए तो गिर जाएगा, फास्ट में गए तो ऊपर जाएगा। अगर ये भाषा समझ में आ गया, सपोज यू नो इन द इंग्लिश, आई नो इन द इंग्लिश, वी आर कनेक्टेड, मैं कोई अपना भाषा में बात करूंगा जो आपका मालूम नहीं है, हम डिस्कनेक्ट होता है। ये रोड का भाषा है, जितना अच्छा आप पहचानते हैं द वे यू आर अंडरस्टैंडिंग द एनवायरमेंट, यू कैन अंडरस्टैंड द रोड साइन, रोड मार्किंग, द सिग्नलिंग सिस्टम, पोलिस, वॉट इज कम्युनिकेशन, ये भाषा अगर समझ में आएगा ना, पक्का रोड घर में कनेक्ट हो जाएगा। यू कनेक्ट ऑन दिस वन, यू कनेक्ट एट होम। ओके, देन नेक्स्ट इज पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग। देखिए सिग्नल यू हैव अथॉरिटी, ओके यू कैन क्रॉस एनी टाइम एनी वेयर, बट अंटिल एंश्योर सिग्नल इज देयर, प्लीज रेड सिग्नल है तो उनका ट्रैफिक का आपका ग्रीन रहेगा, देन वी नीड टू क्रॉस, पेडेस्ट्रियन का भी क्रॉसिंग रहता है। ओके, एंड इधर रोड सीधा भी है, दाहिने भी है, एक एक्सीडेंट हुआ, जस्ट ऑब्जर्व द वीडियो, वीडियो का ऑब्जर्व कीजिए। सो टू व्हीलर का ट्रक का, सो यहां क्या हुआ प्रॉब्लम, टू व्हीलर वाला रोड में आ गया, ऐसे ही आ जाता है, साइकिल आ जाता है, टू व्हीलर आ जाता है, सो अल्टीमेटली दिस ड्राइवर ऑल्सो नीड टू स्लो डाउन, बट वो भी स्पीड में था, दो मिस्टेक्स एक साथ मिल गया तो एक्सीडेंट तो गारंटी होगा, आई टोल्ड 101% एक्सीडेंट होगा। सो थर्ड पर्सन ही डाइड, 30 डेज आईसीयू में था एंड ही डाइड, उसका 3 बच्चे हैं, उनका बीवी से जब बात किया, शी वॉज क्राइंग, सर मेरा 3 बच्चे हैं, 2 लड़के 1 लड़का, अभी क्या करूं, पापा नहीं है, बिकॉज ऑफ दूसरों के गलती के वजह से घर अभी रोड में आ गया। ऐसा अपना देश में 500 परिवार रोड में आते हैं रोज डेली। सो उसका भी एक ड्रीम है, उसका पिताजी का भी, ये भी कंप्यूटर इंजीनियर बनना है, मेरा लड़की भी एक आईटी सेक्टर में काम करना है, उसका ड्रीम था, एवरी पेरेंट्स दे हैव देयर ड्रीम्स, सो प्लीज वो ड्रीम को हम लोग ये नहीं करना चाहिए। एंड लड़का वो भी टू व्हीलर रोड में आ गया, मेन रोड में, सो ये पब्लिक रोड है, दिस इज नॉट अपना घर वाला नहीं बनाया रोड, ये पब्लिक रोड है, उसको कैसा यूज करना है वी नीड टू लर्न, अदरवाइज रोड में मत आइए, डोंट कम ऑन टू द रोड इफ यू डोंट नो हाउ टू कम ऑन टू द रोड, राइट, वी नीड टू बी असेंडिंग डिसेंडिंग, छोटा रोड से चढ़ना है, छोटा रोड से उतरना है, उसी तरह ब्रिजेस है, ब्रिज का सिंबल है, ये गार्डेड लेवल क्रॉसिंग, ये एक लाइन दो लाइन रहते हैं, एक लाइन मतलब 100 मीटर्स में गेट है, टू लाइन मतलब 200 मीटर्स में गेट है, शिमला दार्जिलिंग ऊटी छोटा ट्रेन है ना, नैरो गेज, एक लाइन 50 मीटर्स, टू लाइन 100 मीटर्स, गेट कैसा रहता है आप देखिए ऑन माय स्लाइड, ये है गेट, ये इसको बोलते हैं गार्डेड लेवल क्रॉसिंग, ये अनगार्डेड लेवल क्रॉसिंग, इंजन फिगर है यानी गार्ड नहीं है, ये भी 100 मीटर्स 200 मीटर्स, अगर डेंजरसली क्रॉस किया क्या होता है, वीडियो देखिए, राइट, सो टू व्हीलर वाला पैदल यात्री बन गया, सो प्लीज एंड प्लीज फर्स्ट ऑफ ऑल गेट के नीचे से जाते हैं, स्कूल के बच्चे भी जाते हैं, चलो बड़े लोग जा रहे हैं, प्लीज डोंट डू, आप इंस्पायर करना चाहिए, कितना टाइम रुकेगा गेट, जस्ट 5 मिनट्स में निकल जाएगा, देन यू कैन क्रॉस, व्हाई यू आर रिस्किंग योर लाइफ, प्लीज डोंट रिस्क योर लाइफ, राइट, देन इंफॉर्मेशन साइन ग्रीन बैकग्राउंड, हाईवे दिल्ली मुंबई ब्लू यानी लोकल रहता है, ये बेटर रहने से हॉस्पिटल सिर्फ प्लस मार रहे तो फर्स्ट एड है यानी प्रथम चिकित्सा, एंड रोड मार्किंग कंटिन्यू लाइन क्रॉस नहीं करना, ब्रोकन लाइन क्रॉस कर सकते हैं, जैसा इधर ब्रोकन लाइन है इधर से इधर आप जा सकते हैं, स्टॉप लाइन बोलते हैं, इवन कार टायर कार का बम्पर भी टच नहीं करना, आप इवन अपना साइकिल टायर भी टच नहीं करना चाहिए, वो इवन टू व्हीलर, ओके, देन नेक्स्ट इज रोल ऑफ ए पैसेंजर, हम लोग अपना रोल क्या है, हम लोग जब भी ऐसा रश में मत बैठिए, प्लीज थिंक ऑफ, एंड जब भी आपका स्कूल के पास या कहीं जंक्शन में रुकते हैं ऑटो, आप उधर मत उतर जाइए, आप बोलिए थोड़ा आगे रहिए, देन यू गेट डाउन, डोंट गेट डाउन, एंड व्हेन ऑटो ऐसा करके इधर रोड के बीच में मत आइए, उसको बुला के कॉर्नर में रखे, देन फुर्सत से आप यू गेट इनटू द ऑटो, एंड ये जो बगल से मत जाइए, कोई भी डोर ओपन कर सकता है, एंड टीनेज यंगस्टर्स प्लीज लुक इनटू दैट वन, देयर इज नो चाइल्ड लॉक, अगर बच्चा है तो चाइल्ड लॉक होना चाहिए, अगर नहीं तो इंश्योर दैट, नहीं तो डोर ओपन, एंड जब भी डोर ओपन करना है आपको पैसेंजर है, यू आर नॉट ड्राइविंग, यू गो इनटू द उल्टा हैंड, इधर का डोर ओपन करना है ये हैंड यूज कीजिए, इधर का डोर ओपन करना है ये हैंड यूज करना है, ओके, देन नेक्स्ट जैसा सीट बेल्ट,
टू बी फ्रेंकली, मैं जस्ट 2 days बैक दुबई से अबू धाबी जा रहा था, सीट बेल्ट से उधर हर बस में, इवन इधर कंपनी बसेस में भी सीट बेल्ट रहते हैं, मैं अकेला उधर सीट बेल्ट पहना, इतना डेवलप्ड कंट्री में भी, यानी ये प्रॉब्लम है लोगों का. यू गिव फैसिलिटी ऑल्सो, फैसिलिटी भी यूज नहीं करते, पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग दिया लेकिन वो उसको यूज नहीं करते, फुटपाथ दिया वो रोड के नीचे से. दैट मीन्स दिस इज अ लैक ऑफ एजुकेशन, ऑल आर क्वालिफाइड, देयर इज नो यूज ऑफ क्वालिफिकेशन. We need educated people. Not qualified people are not educated. To be frankly, I saw the Dubai. अभी तो मैं सब मैं अकेला seat belt पहना, कोई seat belt नहीं पहना. And drive, vehicle is moving 100 to 140 kilometers speed. Road such है. So here जहाँ facility, लेकिन हम नहीं करेंगे. हम बच्चे हैं. हम inspire करेंगे. हमको देख के लोग बदलना है. We should inspire the people, right? वो बड़े हो या छोटे हो, हम बच्चे हैं. हम करेंगे. हम seat belt पहनेंगे. Right, we will do that one. Right, next. So always wherever facility hai to kijiye sir. Okay, then kabhi kabhi seat aisa karte hain, dusron ko utarna takleef hai. You think about others. Insaan banna hai. Insaan kon hai? Jab dusron ke bare mein sochenge tab insaan banenge. Are seat mera kaam khatam ho gaya, theek hai, right? Keep in, push back, right? Then ensure, jab bhi bhi aap bus mein baitha, train mein baitha, kya dekhenge? What is emergency numbers likha rehta hai udhar. Emergency hammer रहते हैं, आग लग गया कैसा आना चाहिए बाहर. ओके, दिस इज अ हैमर, यू नीड टू सी बसेस में कहाँ है, ये सब देखना चाहिए. यू रीड instructions. ऐसा नहीं कि हेडफोन लगा दिया, गाना सुनता रहेगा, आग लग गया तो सब मर जाएगा. ये चीज हुआ. आपको एक इंसिडेंट बताता हूँ, फॉरन कंट्री में लास्ट 1 month या 2 months बैक देर वॉज ए इंसिडेंट. स्कूल बस जा रहा था एंड फॉरन में भी उधर ये मोबाइल का प्रॉब्लम तो पूरा दुनिया का प्रॉब्लम है. हेडफोन लगा के सब गाना सुन रहे बच्चे, 5th, 6th class, 7th class. एक 7th और 8th class बॉय, ही saw ड्राइवर को स्ट्रोक आ गया, हार्ट अटैक समथिंग, एंड इमिडिएटली वो एक्शन में आके ब्रेक किया समथिंग. ही सेव्ड द बॉयज क्योंकि उसको हेडफोन नहीं था, बिकॉज उसके पास माइंड था. माइंड इज कनेक्टेड टू योर आइस एंड ईयर्स. जिस दिन ये कट हो गया, जिंदगी कट हो जाएगा. माइंड इज इंपॉर्टेंट रोड क्रॉसिंग में, वॉकिंग में, हेडफोन लगा है, फोन में है. दीज ऑल आर माइंडलेस पीपल. अंडरस्टूड? राइट. नाउ पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन में जाइए. डोंट गो इन शेयर ऑटो, टैक्सी. कभी भी आप एयरपोर्ट, बस स्टॉप, रेलवे स्टेशन में आजकल पूरा प्रीपेड टैक्सी से ऑथराइज्ड वाला. राइट. एंड गर्ल्स, टीनेज गर्ल्स, आई व्हाट आई रिक्वेस्ट, गो फॉर पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन ऑल्सो. डोंट गो फॉर, अगर आप लाइव लोकेशन में, मैं अभी भी कहीं भी रहूँगा, मैं लाइव लोकेशन भेजूंगा मेरा. आप नियर एंड डियर को लाइव लोकेशन भेज दीजिए, वेयर एवर यू आर, इफ यू आर हैविंग फोन. रीजन का एक्सीडेंट, स्पीड सबसे खतरनाक है. प्लीज स्पीड, बिकॉज टीनेजर्स को एवरी, एनी वे आई टू पास दैट एज. राइट. स्पीड सबसे बिगेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशन फॉर एनी इंसिडेंट. राइट. बिगेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशन, आई एम नॉट सेइंग कॉज. राइट. 30 स्पीड था, जितना है उतना ही कीजिए. स्पीड के लिए अलग कंडीशन चाहिए. मेरा कंडीशन, रोड कंडीशन, ट्रैफिक कंडीशन, ऑल कंडीशन आर गुड. फर्स्ट क्लास ट्रैफिक है, फर्स्ट क्लास गाड़ी है, सुपर है, लेकिन हमको नींद आ रहा है. मैं ठीक है, रोड ठीक है, ट्रैफिक है, मेरा टायर्स ठीक नहीं है, सब कुछ ठीक है, बारिश आ रहा है, रेनी, इवन वन कंडीशन इज नॉट फुलफिल्ड, डोंट गेट दैट मिस. जितना स्पीड से जाएगा उतना जोर से टक्कर होगा, जितना जोर से टक्कर होगा उतना ही मरने का चांस है. नेक्स्ट स्लाइड, वीडियो इज ऑन. आई एम टेकिंग अनदर 15 minutes. सो द इम्पैक्ट यू कैन सी, इम्पैक्ट आप देख सकते हैं. सो जोर से, जितना जोर से जाएगा, यानी एक इंसान फर्स्ट फ्लोर से कूदा, मरेगा नहीं, फ्रैक्चर हो जाएगा. सपोज इज फॉलिंग फ्रॉम 11th floor, दैट मींस 101% ही विल डाई. यानी 10-20 किलोमीटर स्पीड इंपैक्ट इज इक्वल टू फॉलिंग फ्रॉम फर्स्ट फ्लोर, एंड 60-70 इंपैक्ट इज इक्वल टू फॉलिंग फ्रॉम 11th floor. स्पीड का ध्यान रखिए. इन फ्यूचर यू आर गोइंग इन ए बाइक्स एंड दिस थिंग, व्हाटएवर इट इज, टू व्हीलर्स और व्हाटएवर, I request when traffic is mixed with non-motorized, non-motorized यानी पैदल यात्री, साइकिल वाला है, आपका स्पीड 25-30 से ऊपर नहीं होना चाहिए. स्कूल्स के पास 25 ही होना चाहिए. इंश्योर आपका पेरेंट्स या कोई भी उसे क्रॉस किया, डैडी डैडी मम्मी मम्मी, नो, स्कूल 25, राइट. ब्रिजेस है 40, कंस्ट्रक्शन है 20. सो ये स्टैंडर्ड्स आप रखेगा. हाईवे ठीक है, नो प्रॉब्लम, 80 है अलाउड. आपका कंडीशन अच्छा है, रोड इज गुड, बट नॉट टू गो बियॉन्ड, बिकॉज आप कंट्रोल नहीं कर सकते. राइट. अंडरस्टैंड.
Then next we go for when speed is increasing, your peripheral vision is decreasing. That time will tell suddenly aaya. Sorry. Ek training de raha tha ek company mein. Seats company. One boy, I was giving training for two-wheeler and then practical. One person, he said, sir, main ek batana chahta hun. Sir, main jaate samay bailgaadi achanak aa gaya. The dialogue was that one. Then a bullock cart came suddenly. I told, what is your speed? Sir, 40 tha. What about bullock cart? 10, 5 kilometer. Abhi suddenly kaun aaya? When you are in speed, everything appears sudden. No one comes suddenly. People, they say, na, suddenly aa gaya, achanak aa gaya, achanak ye gaya. Right, sir? Okay? So, think of, petrol pump ke bagal se main speed mein gaya, wo gaadi, uska 10 speed hai, mera 40 speed hai. Abhi, I have seen, ek ladki road ke, bus ke saamne se ek ladka ya ladki cross kar raha hai. Main 80 speed mein ho. So, suddenly aa gaya, I'll tell. That's wrong thing. Your speed was more near bus stand. You should reduce your speed. 10 speed, 80 speed. So it will not match. You need to match with the environment. Jaisa mohol hai na, uske hisab se rank karna hai. Highway hai, bagal mein kheti baadi hai, aapka mind mein aana chahiye. Cattle hai, then again tractor is there. There are different type of road users are there. You need to understand. So same way, overtaking also always from right side. You can see here, 37. Pull back your vehicle. Then again, jab bhi even two wheeler, even cycling, left side se nahi karna because usko driver ko dikhta nahi. Ensure see and to be seen by others. So again here what I want to say, you see my okay, next slide mel. Neend. Aisa neend kab aayega? School mein to daily sote hai na. Okay, kuch log, not you. Aisa neend aayega subah subah dopahar mein khana khane ke baad ya jab bhi aisa online classes hai, neend aa jayega. No problem, idhar so jaiye, class miss ho jayega. रोड में सोने से जिंदगी मिस हो जाएगा. सो नींद को हटने के लिए कई लोग ये सब करते हैं, ये सब दादी माँ नानी माँ की कहानी. नींद को हटने के लिए रेस्ट चाहिए. कितना रेस्ट चाहिए? सो इट हैपेंस. कभी कभी फैमिलीज क्या करते हैं, नॉर्थ इंडिया, साउथ इंडिया, ईस्ट इंडिया, वेस्ट इंडिया, एक कार में जाते हैं 2-3. जब ड्राइवर को 8 आवर्स के लिए इतना पैसा देने, कंटिन्यू ड्रिंक करो, हम आराम से आराम करेंगे. वो भी आराम करेगा तो क्या होगा? थिंक ऑफ एवरी 2 आवर्स ड्राइविंग के बाद गाड़ी रुकना है. तो एज ए चाइल्ड हम क्या कर सकते हैं? हम लोग गाड़ी नहीं चला रहे, ड्राइवर चला है. नहीं नहीं, 2 घंटा हो गया, 2 आवर्स हो गया, प्लीज स्टॉप योर व्हीकल, रेस्ट लाना पड़ेगा. रिसेंटली महाराष्ट्र में नागपुर और उधर समृद्धि एक्सप्रेस में बहुत जगह एक्सीडेंट्स हुआ. इवन उधर एक्सप्रेस हाईवे बहुत जगह फैटिक का बहुत डेंजरस है. एक्सप्रेस हाईवे बन गया लेकिन रेस्टिंग प्लेसेस नहीं है कहीं जगह. Right? So people continue driving, non-stop jayenge, Delhi, Bombay, Bombay, Agra, somewhere. Right? So please careful. Aap ensure karna hai, wo gaadi rukna hai every 2 hours, then you need to continue driving, mat kije, allow mat kije. Right? That's why main government buses mein jata hun. Kyunki har bus stand mein rukta hai, at least I am safe. Ye private wala to non-stop, idhar Hyderabad se Vijayawada jana hai, Vishapatna ya kahin Bangalore jana hai, non-stop jayega, unnecessarily non-stop upar jayega, pata nahi kya jayega. I don't know. So please take care. So नींद को हट नहीं सकते हैं, यू नीड टू हैव अ रेस्ट, दैट इज ओनली सॉल्यूशन. देन डिस्ट्रैक्शन, पोस्टर देखना और देखते रह जाना, देयर आर टाइप ऑफ, सबसे डेंजरस है सेलफोन, राइट, डिस्ट्रैक्शन, प्लीज ऑब्जर्व. सो ये सब माइंडसेट है. अल्टीमेटली हम रोड यूज करना है, माइंड से यूज करते हैं. ये माइंड को ये दोनों कनेक्ट करना है, यानी मैं सुनना है, आवाज आना है, साइड हटना है, एक्शन, राइट. अगर देख के देन माइंड विल टेल, दैट इज रिकॉग्नाइजिंग, राइट. So these things are important. Suppose this is disconnected, na? My accident chances are there. I am disconnected, right? Now on my screen, you can see video. Ek ladki phone mein hai. A warning video hai. A warning video. Ek ladki phone mein hai. Driver reversing. Driver reversing. And ye trained driver hai. जस्ट किसी को ड्रॉप किया, रिवर्स कर रहा था, एंड ये फोन में है, यानी माइंड नहीं है इसके पास. ये 20 साल उम्र की लड़की है. अगर अपना जिंदगी 100 साल है, 20 साल में एक्सीडेंट हो गया, क्या करेगा? कौन देखेगा? हु विल बी विथ यू? एवरीवन दे हैव देयर टाइम. कहीं जल्दी जाएगा, बाद में जाएगा, या जो भी है. सो अल्टीमेटली दिस पर्सन, दिस गर्ल इज ऑन व्हील चेयर नाउ. शी कैन नॉट डू एनीथिंग ओनली बिकॉज ऑफ वन बैड मिस्टेक. फोन में देख के जा रही थी. अरे माइंड यूज कीजिए रोड में, दिस बाद में यूज कर सकते हैं ना.
मुझे भी फोन आता है, मैं अभी रोड क्रॉस करना है, फॉर एग्जाम्पल आई वॉन्ट टू क्रॉस द रोड, राइट? सो मैं क्या करना चाहिए, फर्स्ट फोन आया, वन मिनट है, इसको डाउन कीजिए, आंख से देखिए, दिमाग को यूज कीजिए, रोड को यूज कीजिए, बाद में इसको यूज कीजिए. रोड को यूज करते समय, इसको यूज करते समय मैं रोड को यूज किया, ऊपर वाला हमको यूज करेगा, जो आइटम जहां यूज करना है वो आइटम उधर ही यूज करना है, इसको मिस यूज कर दिया, अपना लाइफ मिस हो जाएगा. प्लीज आई रिक्वेस्ट, एंड ड्राइवर्स ऑल्सो, रिवर्सिंग ऐसा नहीं करना चाहिए, इट्स अ रॉन्ग प्रोसेस. उसके पास नहीं है, लेडी के पास नहीं है, दोनों के पास नहीं है, इसलिए एक्सीडेंट हो गया. अगर ये के पास होता है, चलो शी इज वेरी अलर्ट, इज रिवर्सिंग, शी इज सेफ. सपोज इसके पास नहीं है, ड्राइवर अलर्ट, वो भी सेफ है, दोनों के पास नहीं था. जब दोनों के पास नहीं रहता है ना, एक्सीडेंट हो जाएगा, दैट्स श्योर, दैट्स फॉर श्योर. ड्रंक ड्राइविंग, दारू पी के दंड, ओके. We not now drugs, alcohol is very too much हो गया, too much, right? So we need to, कितना देखेंगे enforcement, कितना देखेंगे, अपना भी role है, you are educated people. एक 5 engineering students, एक छोटा बच्ची को रम्या करके मार दिया सर, murder कर दिया, drunk, उनका enjoyment के लिए एक family को road में लेके आ गया. This is not at all acceptable, right? This is not at all acceptable. Is a traffic criminal, not a violator, is a traffic criminal. Drunk driving is a very danger. Okay, sometimes I saw people, ek school auto ko pakda, driver daru piya, bacche ko malum nahi hai. How you can identify a driver, a drunk person? Uska nasha jaisa rehta hai, wo aise aisa movement rehta hai. Aap utar jaiye, gaadi ruk dijiye, and you come out of the vehicle, police ko report kijiye ya school mein report kijiye. Ensure that driver, kabhi kabhi smell bhi aa jata hai. आप रिस्क मत लीजिए. ड्रंक ड्राइवर्स आर वेरी डेंजरस एंड यू नीड टू सेट एन एग्जाम्पल फॉर इट. एंड दारू पीने के बाद कैसा रहता है आप देख लीजिए, मेरा फोटो स्लाइड में आगे पूरा क्लियर है, पीछे सेकंड फोटो ब्लर विजन. आई यूज माय ड्रंक बस्टर्स विच इज इंपोर्टेड फ्रॉम अमेरिका, राइट सर? सो विजिबिलिटी नहीं रहता है तो ऐसा ऐसा नशा आ जाता है उसको पर. अभी एक पुराना जमाने में कोविड नहीं था, बिफोर आई कोविड टाइम में भी यही यूज़ किया था. नेक्स्ट मेथड मैं बताता हूँ. ब्रीथ एनालाइजर यूज नहीं कर सकते. द ओल्ड पुलिस लोग कैसे यूज करते थे, दिस इज कॉल्ड वॉक एंड टर्न टेस्ट. हाउ टू मैं एज अ पुलिस पर्सन, हाउ आई कैन कैच ए ड्राइवर. अभी तो ब्रीथ एनालाइजर है, पुराना जमाने में एक लाइन डालते थे उधर, बोलते थे ओके यू वॉक. सो विथ माई सन आई मेड वन डेमो, जस्ट ऑब्जर्व, दिस इज नॉर्मल पर्सन, दिस इज कॉल्ड वॉक एंड टर्न टेस्ट. ए सब्जेक्ट इज टू वॉक हील एंड टो टचिंग. Then return after 9 steps taking, then after drunk buses. अगर दारू पिएगा तो ऐसे ही वॉकिंग कर सकते हैं, देख लीजिए, नहीं कर सकते. ओके, 45 मिनट्स अंदर. सो लाइक वाइज ये ड्रंक ड्राइविंग आप आइडेंटिफाई कीजिए, और लॉ बोलता है डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, एवरीथिंग इज क्लियर. बच्चे ड्राइविंग नहीं करना चाहिए, देखता हूँ 16 साल का, 15 साल, 8 साल, कई पेरेंट्स ऐसा इतना गर्व फील होता है, मेरा बच्ची 8th क्लास एक्टिवा चलाते हैं, तुम्हारा बच्चा 10th क्लास, ड्रिंक नहीं आता, ये है सोसाइटी. एंड सब अमेरिका, लंदन, जापान, पता नहीं क्या क्या स्टडीज किया, कितना डिग्रीज, फायदा क्या है, यू आर ए जीरो इन एजुकेशन, राइट? बच्चों को भेजना रोड में, जल्दी जाके मरो करके, राइट? एक रूल होता है 16 इयर्स क्रॉस करने के बाद 50 सीसी बिलो चला सकते हैं, 18 इयर्स क्रॉस करने के बाद 55 सीसी अबव चला सकते हैं. लाइसेंस आने के बाद मैं गर्व से बोल सकता हूँ, मेरा लड़का जब 18 क्रॉस करने, तब से वो साइकिल एंड हेलमेट. You need to set an example. अगर parents दिया नहीं चाहिए बोलिए. And कहीं बच्चे भी इतना ये बचपन में जो चलाने वाला, they won't become a good citizen. Please be writing में देता हूँ. I am taking so many cases में देख रहा हूँ सर. बचपन में इधर parents का problem है या children का problem है, बचपन से चला रहा है and बड़े होके अच्छा नागरिक नहीं बन सकता है, नहीं बनेगा. Please think of. You need to set an example. You need to go in a good direction. There is a Y junction. Wrong path लेना है, right path लेना है. Wrong path का ending तो अलग है, right path का जिंदगी enjoy करेगा. एक बार human life है, please don't do all these things. I request, recommend this one. Right sir? Okay. Next, good Samaritan law. First aid बहुत जरूरी है. Road safety, fire safety, first aid, ये तीनों हर बच्चों को आना चाहिए. You need to know the things, right? At least, okay. ये इधर एक rule है. अगर accident हो गया, आप हॉस्पिटल लेके गया, कोई केस नहीं रहता है. बट अल्टीमेटली अगर हमको फर्स्ट एड नहीं आता तो दूसरा काम कर सकते ना, एम्बुलेंस को बुलाना, ये भीड़ को हटाना, उसका सामान. सो यू कैन डू लिटिल बिट स्मॉल थिंग्स विच यू कैन हेल्प आउट,
राइट। देन नेक्स्ट सेफ्टी गैजेट देखेंगे हेलमेट का। हेलमेट बहुत जरूरी है, आप देख सकते हैं 20 kg हैमर हिटिंग ऑन इसका, देख सेकंड में चला गया, यस मार्क हेलमेट, यू आर रेडी सेफ। सो कैसा टाइप हेलमेट पहनना चाहिए आप एक बार मेरा स्लाइड में देखिए, मुझे देखिए, यू सी मी, ओके। ये हेलमेट है, ओके। हेलमेट हमेशा स्टैंडर्ड वाला होना चाहिए, लेडीज हेलमेट जेंट्स हेलमेट कोई नहीं है मार्केट में, सबका हेलमेट एक ही है, राइट। हेलमेट मेन इधर तक आना चाहिए, इधर तक, क्योंकि इधर एक छोटा बटन है, देख लीजिए अपना अपना, जिसके पास नहीं है बगल वालों को देखिए, दिस इज कॉल्ड मेडुला ऑब्लॉन्गेटा, दिस इज वी नीड टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ, ये प्रोटेक्ट करता है, और फुल वाला बेटर है, राइट। कहीं ऑफ भी रहता है, फुल भी रहता है, फुल इज द बेस्ट। लाइट कलर, ब्राइट कलर लेना चाहिए, डार्क कलर मत लीजिए, अगर डार्क कलर है स्टिकर्स डाल दीजिए। एवरी 5 years हेलमेट चेंज करना पड़ेगा, अगर 1 year में एक्सीडेंट हो गया दूसरा हेलमेट लीजिए, ये इसका स्ट्रेंथ चला जाएगा, सो यू नीड टू हैव ए डिफरेंट। देन नेक्स्ट इज हेलमेट ज्यादा टाइट ज्यादा लूज नहीं होना चाहिए, कई लोग हेलमेट पहनेगा वो राइट देखेगा हेलमेट लेफ्ट जाएगा, वो लेफ्ट देखेगा हेलमेट राइट, पूरा परिवार के लिए हेलमेट लेते हैं, अलग अलग साइजेस से अलग अलग हेलमेट लीजिए, ओके। जैसा मेरा शर्ट साइज है, ये जो भी हम लोग अपना सेलेक्ट करते हैं ना 40XL, उसी तरह हेलमेट का भी साइज लेना है। कैसा साइज लेते हैं, आईब्रो के ऊपर टेप डाल दीजिए, दिस इज योर साइज। फॉर एग्जाम्पल यू कैन सी देर इज एयर वन स्टिकर इज देर 52 cm, 55 cm, देन अल्टीमेटली चिन स्टैप, एक स्टैंडर्ड नंबर रहता है 4151, ये ही स्टैंडर्ड नंबर यूज करना चाहिए। उसी तरह सीट बेल्ट भी कैसा पहनना चाहिए, ओके। देन नेक्स्ट इज सीट बेल्ट क्या करता है, दिस इज ऑन माई स्क्रीन, वीडियो इज रनिंग 20 km स्पीड का, इसको बोलते हैं सीट बेल्ट कन्विंसर। सो वेन स्पीड इज देयर, इम्पैक्ट जो हो जाता है बॉडी में, ब्लड सेल्स इधर उधर होता है। साइरस मिस्त्री, ही कैन परचेज एन आइलैंड, इतना बड़ा कॉर्पोरेट हेड जो कंपनी से, फायदा क्या हुआ, गाड़ी भी बढ़िया है, इतना एक्सीडेंट होने के बाद भी कुछ नहीं होता था, अगर सीट बेल्ट पहनेगा तो इतना एयर बैग्स आ जाता था, सेफ हो जाता था। एक बेसिक थिंग वी आर जस्ट कैशुअल ले लिया, सीट बेल्ट नहीं पहना। सीट बेल्ट पहनना बहुत जरूरी है, एंड स्टमक के ऊपर नहीं, स्टमक के नीचे होना चाहिए, यू शुड बी रिट्रैक्टेबल। आप देख सकते हैं मेरा नेक्स्ट स्लाइड में, बच्चे भी बच्चे को भी सीट बेल्ट देना चाहिए, दिस इज कॉल्ड चाइल्ड रेस्ट्रेंट सिस्टम। बिलो 10 years बिलो, पीछे वाला भी सीट बेल्ट, सभी सीट बेल्ट पहनना चाहिए, और बच्चे का भी चाइल्ड रेस्ट्रेंट सिस्टम रहता है, क्योंकि छोटे बच्चे को अगर सीट बेल्ट डाल दिया इधर नेक से आता है वो तो, राइट। सो दिस इज वॉट वी नीड टू डू। देन अगेन एक कल्चर को डेवलप करना है, डिस्टेंस मेंटेन करना बहुत जरूरी है। देखिए आपसे, आप मेरा वेब कैमरा देखिए, पीछे पीछे गाड़ी के पीछे आया, सो दिखता नहीं, आप पीछे आ गया, बड़ा गाड़ी भी छोटा हो गया, यू नीड टू मेंटेन एंड डिस्टेंस। जब भी आप टू व्हीलर भी जाते समय फ्यूचर में, प्लीज कीप ए गैप, 2 seconds 3 seconds गैप जो बोलते हैं, राइट। नेक्स्ट एडवांस में आपको बताएंगे, ऐसा ऐसा नहीं करना। एक लड़का ऐसा किया, उधर से टक्का के मार दिया, दिखता नहीं, सो इसको सडन वर्ड आ जाता है, सडनली आ गया, अल्टीमेटली जिंदगी बर्बाद हो गया। सो पीछे आने से बड़ा गाड़ी भी छोटा दिखाई देगा, जैसा मैं वेब कैमरा में आपको दिखा रहा हूँ। देखिए अभी मैं दिखा रहा हूँ, अभी आप पीछे पीछे कुछ दिखाई नहीं देते। दिस इज वॉट वी नीड टू एनालाइज, राइट। सो एक स्किल्स डेवलप कीजिए, अपना साइज के हिसाब से गाड़ी लीजिए, राइट। कोई छोटा है, कोई बड़ा है, डिफरेंट डिफरेंट साइज, कोई मोटा है, पतला है, आपके हिसाब से, ताकि आप गाड़ी अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं। राइडिंग पोस्चर, सिटिंग पोस्चर कैसा करना है, मैं राइडिंग पोस्चर एक ही दिखाता हूँ सिमुलेटर में, आप देख सकते हैं मेरा सिमुलेटर, आप, यस वेरी गुड, या विजिबिलिटी इज देयर। जब भी गाड़ी में बैठना है, ओके, जब भी बैठना है आप क्या करना चाहिए, ऐसा देखिए, ऐसा बैठने के बाद फर्स्ट टॉप टू बॉटम जैसा मेरा स्क्रीन में दिखाई दे, ऊपर से नीचे तक आईज लुक स्ट्रेट एंड कंट्रोल, शोल्डर थोड़ा रिलैक्स पोजिशन, एल्बो एंगल रखिए, ऐसा नहीं चलना, ऐसा चलने से क्या होगा, टक टक गड्ढा में चला जाएगा, ये लॉक नहीं करना, थोड़ा रिफ्लेक्टिव एंड फ्लेक्सिबल होना चाहिए। ये वाला यू नीड टू कीप ए गैप, वन फिंगर गैप, सो दैट यू कैन यूज द कंट्रोल। सो 1, 2, 3, 4 and hip middle, knee close to, not to drive this way. If you're driving, someone is hitting, this is gone. This is costing 3.5 lakhs. Kneecap replacement, this is 3.5 lakhs, 4.5 lakhs, 13 lakhs. Total our body is more than 1 crore. Aapka 3.5 lakh bahar mat rakhiye, 7 lakh ka saving ho gaya. You keep, and feet parallel to the ground, toe facing forward, not to drive this way. So always top to bottom you need to give, so your riding posture as well. Some people they drive this way, so your driving and sitting posture, I'm not saying that car, right? So here you ensure that your sitting posture same way, riding posture all to be perfect, okay sir.
देन सेम वे वी हैव एयर बैग, जो स्टीयरिंग कभी ऐसा पकड़ते एयर बैग आ जाता है. सो इट्स ऑल सेफ्टी गैजेट्स जो फ्यूचर में. एंड मिरर, मिरर सिग्नल मैन, देखना, इंडिकेटर देना, घुमाना एवरी टाइम. आप ऐसे रोड में नहीं आना चाहिए, फर्स्ट देखना है. सेम वे साइकिल में भी, इंडिकेटर का साइकिल का क्या होता है, दिस इज राइट, दिस इज स्टॉप साइन, एंड आई एम स्लोइंग डाउन, एंड ये एंटी क्लॉकवाइज, यानी मैं लेफ्ट जा रहा हूँ. सो ऑलवेज डिवाइडर के बगल से नहीं जाना, ऑलवेज लेफ्ट साइड ही जाना चाहिए. नेक्स्ट इज एक ओके राइट, इधर एक स्कूल का बस आप देख सकते हैं, बल्लारी में शूट कर रहा था, स्कूल का बस पिकअप कर रहे हैं. ऐसा मत चढ़िए कभी भी, बस ड्राइवर हैज टू कम टू लेफ्ट साइड, उधर ही पिकअप ड्रॉपिंग होगा, रोड साइड में नहीं होना चाहिए. पार्किंग का बगल से मत जाइए प्लीज, कोई डोर ओपन करेगा हम गिर जाएगा, दैट इज कॉल्ड ब्लैक स्पॉट एंड ये ब्लाइंड स्पॉट. इंश्योर यू आर विजिबल, हम दिखना है, देखना है. ओके सो इधर एक वीडियो देख सकते हैं, गर्ल्स प्लीज ऑब्जर्व, दिस इज फॉर स्पेशली फॉर गर्ल्स. ये दुपट्टा, लूज दुपट्टा सारी, जब भी दुपट्टा कैसा पहनना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल मैं ड्राइविंग करते समय ये उड़ जाएगा, ट्रक का चेन है वो स्ट्रक अप हो जाएगा, शील्ड है. सो अभी मैं स्क्रीनशॉट्स में आपको दिखाऊंगा हाउ टू वेयर. फर्स्ट मेरा स्क्रीनशॉट्स में देख सकते हैं आप, स्लाइड में देखिए ऐसा पहनना चाहिए, पीछे डालिए, आगे ऊपर राइट, ये लेफ्ट साइड नीचे से जाना है, लेफ्ट साइड ऊपर, लेफ्ट साइड नॉट, ऐसा रहना है. बाई चांस अगर बाई चांस ट्रकअप हो गया और लेफ्ट साइड रहना चाहिए, ये आ जाएगा, बच्ची बचेगी. ओके नो लूज क्लॉथिंग, रेगल टायर में स्ट्रकअप हो सकता है, कोई ट्रक का चेन हैंगिंग हो सकता है, राइट. लास्ट एंड फाइनल नाइट का थोड़ा केयरफुल रहिए, नाइट दिखता नहीं, देखिए देखने के लिए, दिखने के लिए हेडलाइट ऑन करके रखते हैं, ऑफ कीजिए, एटलीस्ट उसको दिखना है, सी एंड टू बी सीन, राइट. इधर देखेगा टू सेकेंड्स ब्लाइंड हो जाएगा, इधर देखने के लिए कोशिश कीजिए. एंड रेनी सीजन केयरफुल, स्टार्टिंग रेन थोड़ा डेंजर है, धूल मिट्टी ग्रीस जमा हो गया, टप टप बारिश, पब्लिक इधर उधर दौड़ने के लिए दौड़ता है. एंड यू शुड नॉट स्टैंड नियर द ब्रिजेस एंड सम एरियाज, सो इट मे फॉल, थिंक ऑफ दैट वन, राइट. एंड चिल्ड्रन प्लीज टेक केयर वेन एवर ड्यूरिंग रेनी, यू नो दे उधर पॉटहोल है, रेनी सीजन में क्या होता है वो ढक्कन खोल के रख देते हैं, अभी एक बच्ची मर गई, बच्ची गिर गई उसमें, सो प्लीज टेक केयर. आप रूट का एनालाइज करना चाहिए, डेली आई एम गोइंग फॉर दिस स्कूल, ये मेरा पाथ है, इधर क्रॉसिंग करूंगा, इधर वॉकिंग करूंगा, इधर फुटपाथ में इतना मैन होल्स है, रेनी सीजन है, मैं रिस्क नहीं लूंगा, आई विल टेक द अदर रूट. सो इधर आप देख सकते हैं वीडियो में, यू कैन वीडियो वन, ए पोर्टल में गिर गया. सो दिस इज फैसिलिटी गिवन बाई द गवर्नमेंट, दिस इज कॉल्ड अंडरग्राउंड पार्किंग, फ्री पार्किंग है, कोई चलान गिलान नहीं है, राइट. अपना गाड़ी बाद में ले जा सकते हैं, डोंट गो ब्लाइंडली, एनीथिंग कैन हैपन, बिकॉज दिस इज अ वेरी कॉमन सीनेरियो अक्रॉस द नेशन इन द रेनी सीजन. टेक केयर. एंड एक बच्ची बाहर नहीं आ सका, दिस इज कॉल्ड वी नीड टू फ्लडेड रोड में, कभी कभी गाड़ी रह जाता है तो तुरंत ग्लास ब्रेक करना है, 5 मिनट का टाइम रहता है, नहीं तो ये जो ये है ना इसका कार का उधर से भी ग्लास ब्रेक कर सकते हैं, ओनली विथ पॉइंटेड पोर्शन यू कैन ब्रेक द ग्लास, राइट. फॉगी में दिल्ली जयपुर रोड में ज़्यादा एक्सीडेंट्स होता है, ट्राई टू अवॉइड दैट वन, फॉगी में नहीं जाना, दैट टाइम फोर इंडिकेटर्स नहीं जाना चाहिए, सो एंश्योर दैट वन. सो इधर टू थ्री पॉइंट्स में एक पर्सनल सेफ्टी बताऊँ, चार्जिंग करके फोन बात मत कीजिए, ट्राई टू अवॉइड दैट वन, स्पेशली ट्रेन्स में डोंट यूज इट, चार्जिंग निकाल के कीजिए, अदरवाइज ये लो चार्ज में बात करता है. जस्ट आई एम फॉरवर्डिंग क्विकली टू थ्री वीडियोस एंड वी आर क्लोजिंग. लेफ्ट साइड आप देख सकते हैं बच्ची का पूरा फेस कैसा हो गया. हेलो, फोन क्यों कट हुआ, बैटरी लो हो गई, इसलिए फोन कट हुआ. ओ, चार्जिंग में फोन बात कर रहा था, क्या हुआ? सो नेचुरली तूने कॉलेज में टॉक, सो ब्लास्ट हो जाता है, सो दिस इज वन प्रॉब्लम. नेक्स्ट गर्ल्स चेंजिंग रूम्स में क्या होता है, समटाइम दे मेक ए स्पाई कैमरास, हाउ यू कैन आइडेंटिफाई ए मिरर, एक मिरर को कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं. ये एक रियल मिरर है, एक टू वे मिरर, दिस इज कॉल्ड टू वे मिरर, हाउ यू कैन आइडेंटिफाई.
ये मिरर ऐसा दिखता है पता नहीं चलता है, राइट? सो दिस इज वन टाइप ऑफ टेस्ट. जैसा आप फिंगर मिरर में डाला, देर इज ए गैप, दैट इज ए रियल मिरर. गैप नहीं है, वो रियल जैसा दिखता है लेकिन वो रियल नहीं है, राइट? देन नेक्स्ट इज आप मोबाइल का टॉर्च लाइट ऑन कर दीजिए, दैट इज सेकेंड ऑप्शन, राइट सर? और लाइट डाल सकते हैं, विद दैट यू कैन आइडेंटिफाई, राइट? द सेकेंडरी इन द सेंस, इधर जब भी एस्केलेटर से सब जाते हैं, होल्डिंग कीजिए, शॉपिंग मॉल्स में ये सब, आप ये दो लेडीज क्या है, वो देख लिया सम प्रॉब्लम है, वो लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं, दे आर नॉट रिपोर्टिंग. कोई भी प्रॉब्लम है आप रिपोर्ट कीजिए, कोई भी, एटलीस्ट दूसरों को नुकसान नहीं होना चाहिए, इट शुड नॉट. एंड वेर एवर शॉपिंग मॉल, कहीं भी एग्जिट पॉइंट्स कहाँ है, थिएटर में गया कहाँ एग्जिट पॉइंट है, आग लग गया कैसा आना चाहिए, दिस ऑल. अभी एक देख सकते हैं सूरत में, सब बच्चे मर गया, ये IIT JEE प्रिपेयर कर रहे थे, नीट एग्जाम प्रिपेयर कर रहे थे, वो भीड़ इलाका में, तो क्या हुआ था आप देख सकते हैं, ये एक इंसिडेंट हुआ था, पूरा ये ट्यूशन का है, राइट? बच्चे कूद रहे हैं उधर. सो व्हाट इज द लर्निंग, हम क्या लर्निंग है, पेरेंट्स को भी ये लर्निंग है. जब भी इवन मैं करता हूँ, कोई भी बिल्डिंग आप सेलेक्ट किया, ट्यूशन सेलेक्ट किया, उसमें फायर एक्सटिंग्विशर है कि नहीं, फायर का स्पेस है कि नहीं, स्टेप्स है कि नहीं, स्टेप्स में रेलिंग है कि नहीं, नहीं तो कैंसिल कीजिए, एडमिट मत कीजिए, डोंट गो टू दैट लोकेशंस, बिकॉज दीज आर द डेंजरस प्लेसेस. अगर वो नहीं बदलेगा, हम बदलना दिखाना पड़ेगा. वी शुड नॉट स्टॉप ऑल दिस थिंग्स, राइट? अननेसेसरी कोई हादसा हो गया तो हम लोग बच नहीं पाएगा. सो लास्ट एंड फाइनल था पिकनिक में, इधर एक पिकनिक गया था पूरा स्कूल का, कॉलेज, हैदराबाद का कॉलेज स्टूडेंट्स, उत्तराखंड में डैम में अनाउंसमेंट हुआ, पानी अभी छोड़ने वाला है, लेकिन पीपल दे वेर स्टैंडिंग टेकिंग फोटोस. फिर बाद में ऐसा फंस गया, ऐसा फंसने के बाद सब डूब गया, बाहर नहीं आ सका. वो एक लेक्चरर के साथ सब स्टूडेंट्स मर गया, पूरा क्लास में इंजीनियरिंग स्टूडेंट, दे डाइड. सो सोल्यूशन क्या है, अगर बाई चांस ऐसा बाढ़ आ गया, ये सोल्यूशन है, आप देख सकते हैं. इधर स्टैंडिंग हो जाइए, एक लाइन में रहना चाहिए. सो फोर्स क्या होता है, इट विल प्रोटेक्ट यू. यू नीड टू बिकम ए सॉलिड ब्रेसिंग सो दैट द फोर्स इज अवॉइडेड. द डेफिनेशन यू कैन सी, इसमें आप देख सकते हैं अलग अलग है, तो आप देख सकते हैं अलग अलग है. अगर एक ही लाइन में है, सो फोर्स विल रिस्पेक्ट बाय चांस एमरजेंसी में. सो दिस इज व्हाट, राइट? सो आई थैंक ईच एंड एवरीवन, बिकॉज थोड़ा मैं स्पीड अप किया था. अल्टीमेटली लर्निंग है, हम लोग सुरक्षित रहने हैं, वी नीड टू सेट एन एग्जांपल, राइट? सो डोंट माइंड, मैं जोर से बोला बिकॉज सब्जेक्ट इज लाइक दैट. जिंदगी नहीं मिलेगा दोबारा, IAS IPS बनना है, दो तीन बार फेल हो गया बन सकता है, इंटरव्यू फेल हो गया बाद में बन सकता है, ओके प्रमोशन नहीं मिला बाद में मिलेगा, लेकिन रोड में फेल हो गया जिंदगी नहीं मिलेगा दोबारा, राइट? थैंक यू वेरी मच एंड जय हिंद, राइट? एनी क्वेश्चंस ओपन फॉर पेपर, राइट सर? थैंक यू वेरी मच सर. किसी का कोई सवाल हो तो खुद को अनलॉक करके पूछ सकते हैं. मेरा रिक्वेस्ट है सभी से, आप लोग खुद को अनलॉक कर सकते हैं, अभी अनम्यूट कर सकते हैं. तो अगर किसी का कोई सवाल है तो खुद को अनम्यूट करें और सवाल पूछें प्लीज. I request all the participants, if you are having any question, please, please ask. Please ask. You just unmute yourself and ask. आप खुद को unmute कर सकते हैं, please. सर ये पूछना था कि ये जो टू वे मिरर का आपने बताया था ना, मोबाइल फोन का यूज करके, एक बार सर प्लीज बता देंगे कैसे उससे पता चल सकता है. ओके, जैसा फॉर एग्जाम्पल मिरर है सर, ओके मैं इधर लैपटॉप दिखाता हूँ. सपोज ये मिरर है, मिरर में मैं, आप मेरा वीडियो देख सकते हैं, इधर टच किया, मेरा रिफ्लेक्शन जो है, ये फिंगर, वो उधर भी एक फिंगर रहता है अपना रिफ्लेक्शन. अगर ये फिंगर फिंगर के बीच में गैप है, वो रियल मिरर है. फिंगर फिंगर में गैप नहीं है, वो टू वे मिरर है, यानी उधर से कोई ऑब्जर्व कर रहा है. अब ये जैसा मैं शीशा में फिंगर लगाया, वो टच नहीं होता है असली मिरर में, जो हम लोग डेली जो आईना देखते हैं ना, जो टच होता है मतलब वो आईना जैसा दिखता है, लेकिन वो उधर पीछे से भी देख सकता है. दैट इज सर, मोबाइल फोन का यूज करके आप कह रहे थे ना, मोबाइल फोन की टॉर्च, मोबाइल फोन से लाइट ऑन कीजिए सर, उसका ये मोबाइल लाइट ऑन कर दीजिए, थोड़ा डिफरेंट टाइप दिखता है, दैट इज वन ऑप्शन, राइट सर? मोबाइल आप ये टॉर्च लाइट है ना,
टॉर्च लाइट ऑन कर दीजिए, जैसा इधर टॉर्च लाइट ऑन कर दीजिए, उधर टॉर्च लाइट ऑन करने से वो एक ऑप्शन, और एक नहीं तो नॉक कीजिए, ऐसा नॉक किया जैसा नॉक, एक लाइट का अलग रहता है जैसा लाइट वेट का, एक वुड का उसका, उससे भी एक ऑप्शन, ये बेस्ट है मिरर का, ये बेस्ट है। थैंक यू। और सिलेक्शन ऑफ इंस्टीट्यूट्स और जो भी है, रेलिंग भी होना चाहिए सर, स्टेप्स का रेलिंग डालना है, बाई चांस इवैक्यूएट करना है हमको पकड़ के, वो सब भी चेक करना पड़ेगा। यस सर, टेल मी सर, और कोई सवाल है किसी का? आई एम ओपनिंग विद द वीडियो। ओके, कोई और सवाल पूछना चाहता है क्या? यस, खुद को अनलॉक करके आप कर सकते हैं। सुविंदर कौर, बट फाइनली वी लर्न्ड हाउ टू क्रॉस एंड हाउ टू वॉक, हाउ टू बी एज ए पैसेंजर, साइकिल में कैसा जाना, एज ए टू इवन हेलमेट पीछे भी पहनना है, सीट बेल्ट पहनना है, बच्चों को कैसा, सो रोड साइंस क्या है, हाउ वी कैन कम्युनिकेट, हाउ टू वी कैन अंडरस्टैंड, राइट सर? इट वॉज एन इंटरेस्टिंग सेशन सर, बहुत बहुत ज्ञानवर्धक था। नाउ आई रिक्वेस्ट अमित अटूट सर टू प्लीज ऑफर वर्ड ऑफ थैंक्स। Thank you, Dharmendra. First of all, I would like to offer vote of thanks to Shri Anuj Kumar Singh, DIG Deputy Director CPT, for gracing today's student outreach program and delivering the inaugural address. On behalf of Director CPT, I convey my gratitude to Shri Dhirendra Samineni, Chief Trainer and Founder Safe India, for excellent and meaningful session on the topic student awareness on safety skills on road. So you have explained the common mistakes that students do on roads and leading them to become a victim of accident, and how as a parent or a teacher we can ensure prevention of children at risk by following basic precautions while on road. Thank you sir for taking session and taking one going one step ahead by taking question answer sessions. We are truly enriched with the knowledge and insight given by you on the subject, and it will certainly create awareness in the students and how they can be remain safe on road. Thank you for sparing your valuable time for us to grace this occasion, and I urge you to please keep on sharing your experience and guidance to students in future also. In the last but not least, I want to convey my compliments to Shri Dharmendranath Singh, Assistant Director, and his team for organizing this student outreach program and providing a platform for students to learn and gain knowledge. Thank you. Jai Hind. Thank you. Thank you very much, sir. Thank you, Dhiren sir. मैं सभी participants से request करूँगा कि ये जो program है इसका YouTube link मैंने share किया है. बहुत सारे participants join नहीं कर पाए. मेरा रिक्वेस्ट है कि आप इस YouTube लिंक को उन सबके साथ शेयर किए. जिन टीचर्स ने अटेंड किया, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने स्कूल के बच्चों को जरूर से इस प्रोग्राम को दिखाएं. ये हमारे लिंक CAPT YouTube लिंक पे अवेलेबल है, लिंक मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है. सो धीरेन्द्र सर, अगेन थैंक यू वेरी मच, एंड मैं उम्मीद करूँगा कि जल्दी हम एक और प्रोग्राम के साथ आपके सामने होंगे. थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू.